चलो समेट लो, बरस रहा है देख लो, ये नूर इल्म इश्क का, न खाली हाथ तुम रहो। رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाज़रीन, मदनी चैनल का सिलसिला ज़ैनी आज़माइश सीज़न 8 लेकर आपके लिए हाजिर हैं। ये सिलसिला जैसे जैसे आगे बढ़ता जाएगा, हमें अल्लाह की रहमत से उम्मीद है हमारे दिलों में इल्म का नूर बढ़ाता जाएगा। सिलसिला कैसे चलना है, इनामात क्या होंगे, टीम्स कौन सी हैं, राउंड कौन से हैं, आज आपको बताना है। जहाँ जहाँ दुनिया भर में आप हमारे सिलसिले में शामिल हैं, नहायत तवज्जो के साथ हमारे सिलसिले में शामिल हो जाएं। रोज़ाना ही सिलसिले में इंशाअल्लाह ढेरों दीनी मालूमात और हैरत अंगेज़ मालूमात आपको मिलनी है। तो अगर आप लिखते चले जाएंगे, सिलसिला ख़त्म होगा, आपके पास इल्म दीन का ख़जाना जमा हो जाएगा। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, इस सिलसिले में आपसे भी सवाल होते हैं, मदनी चैनल के नाज़रीन से भी सवाल होते हैं, यहाँ मौजूद हाज़रीन से भी सवाल होते हैं, और बड़े प्यारे प्यारे आपके लिए तहाइफ़ हमने तैयार किए हैं। जी हाँ, इंशाअल्लाह जहाँ बहुत खूबसूरत किताबें आपको तोहफे में दी जाएंगी, वहाँ आपके लिए हरमैन तैयबैन के बहुत ही खूबसूरत नहायत ही मुतबर्रिक तबर्रुकात भी आपके लिए मौजूद हैं। तो सिलसिले में हमारे साथ शामिल रहिएगा। वक्त हुआ है तिलावत कुरान मजीद का, इंशाअल्लाह हमारे इमाम साहब तशरीफ लाएंगे और तिलावत कुरान मजीद से हमारे सिलसिले का बाकायदा आगाज़ होगा। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء
ربكما تكذبان صدق الله العظيم. سبحان الله سبحان الله. رب کیوں نہ اس مبارک قصیدے کے چند اشعار پڑھے جائیں اور یہاں موجود اسلامی بھائی بلکہ دنیا بھر میں جہاں جہاں ناظرین ہمارے ساتھ شامل ہیں سب مل کر ان اشعار میں شامل ہو جائیں. بڑا مبارک قصیدہ ہے. شاعر کلام لکھ کر تمنا کرتا ہے کہ بارگاہ رسالت میں مقبول ہو جائیں, مگر وہ قصیدہ جس کو قصیدہ بردہ شریف کہا جاتا ہے بارگاہ رسالت میں مقبول شدہ یہ قصیدہ ہے. دنیا بھر میں عاشقان رسول بہت ذوق سے پڑھتے ہیں. مل کر انشاءاللہ قصیدہ بردہ کے چند اشعار. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کل. اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں, آئیے اب میں اپنے یوں سمجھیے کہ اس پورے سلسلے کو ہم جو لے کر چلیں گے, ہمارے ساتھ دو بڑے ہی پیارے اسلامی بھائی جو ہمارے معاون کے طور پر میرے ساتھ اس سلسلے میں ہوا کریں گے, باری باری بھی کبھی کبھی تشریف لائیں گے, ایک ساتھ بھی ہوا کریں گے. میری مراد ہمارے یوسف سلیم بھائی ہیں اور ہم سب کے ہر دل عزیز عابد باپو ہیں. گزارش ہے کہ تشریف لائیے اور ان سے بھی انشاءاللہ برکتیں لیں گے. ماشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. مرحبا مرحبا. آئیے تشریف لائیے. سب الحمدللہ مبارک ہو. ماشاءاللہ. باپو کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں, خیریت سے ہیں, اللہ خوش رکھے. باپو کیا فرمائیں گے؟ ایک بار پھر ذہنی آزمائش میں آپ کا ساتھ رہے گا. آج میں مسجد میں جب نماز پڑھ کے ہم آ رہے تھے باہر کی جانب تو ایک اسلامی بھائی ملے, تو جب وہ آ رہے تھے نا تو میرے ذہن میں یہ بات آئی, میں یار یہ ذہنی آزمائش کی بات کریں گے. تو یہ کہ جب وہ قریب آئے تو سلام کیا, بولے سلسلہ کتنے بجے شروع ہوگا؟ تو میں یار سب کو انتظار ہے ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ تقریباً جو اس سلسلے میں ایک مرتبہ آ جاتا ہے پھر اس سلسلے کا ہی ہو کے رہ جاتا ہے. الحمدللہ یہ زوجہ سلسلے کو لے کر آگے چلتے ہیں. ایک بہت خوبصورت کلام اس سلسلے کے لیے ریکارڈ کیا گیا, دنیا بھر کے ناظرین نے بہت پسند کیا, سوشل میڈیا پہ بہت اچھا فیڈ بیک آیا, تو کیوں نہ اس کلام کو آج یہاں مل کر پڑھا جائے اور مل کر سنا جائے. آئیے مدنی چینل کا سلسلہ ذہنی آزمائش کا وہ کلام علم نور ہے, انشاءاللہ ایک بار پھر مل کر سنتے ہیں. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. العلم ایک نور ہے جسے اللہ عز و جل بندے کے دل میں ڈال دیتا ہے. سمیٹ لو برس رہا ہے دیکھ لو
चलो चलो समेट लो, बरस रहा है देख लो, ये नूर इल्म इश्क का ना खाली हाथ तुम रहो। शान है ये मंच इम्तिहान है, अजीब इसकी शान है, समा है जीत का हसी, शिकस्त भी जिशान है। बहिश्त का सरल चलो अगर यहाँ, रास्ता बहिश्त का सहल चलो अगर यहाँ, वो रास्ता इल्म का कि ऐसा रास्ता नहीं। सफर सुनो मकाम इल्म गर, तलब में जो करे सफर, मलाइका बिछाए पर रिजा से उसके काम पर। एक मर्तबा हजरत सैयदना फतेह मुसली रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने हाजरीन से पूछा, जब मरीज को खाने पीने और दवा से रोक दिया जाए तो क्या वो मर नहीं जाता? लोगों ने अर्ज की, जी हाँ। तो आप रहमतुल्लाही ताला अलैह ने इरशाद फरमाया, यही मामला दिल का है, जब इसे 3 दिन तक इल्म व हिकमत से रोका जाए तो वो भी मर जाता है। ग़िज़ा दवा शिफा गए दिले मरीज ले इसे, ग़िज़ा दवा शिफा गए दिले मरीज ले इसे, रहा जो दूर दीन दिल तो जिंदगी से दूर है। इल्म बंदगी है दर्स इसका तस्बी, तलाश इल्म बंदगी है दर्स इसका तस्बी, रहे जिना का निशान दिलाए ये बुलंदियां। सिलसिले का आगाज करते हैं, आज मुकाबला है बाबुल मदीना कराची और गुजरात के दरमियान। जी पंजाब का एक मशहूर शहर और बाबुल मदीना कराची मक्की, बाबुल मदीना कराची की 2 टीम्स हैं, इसलिए हमने मक्की और मदनी टीम्स रखी हैं। और इब्तिदा है मेज़बान शहर से। जी हाँ, बाबुल मदीना कराची के आलमी मदनी मरकज़ में सिलसिला हो रहा है और बाबुल मदीना कराची की टीम से ही यूँ समझिए कि सिलसिले का आगाज़ है। गुजरात पंजाब का बड़ा मशहूर शहर, ये दोनों टीम्स कैसी तैयारी करके आई हैं, कौन इस्लामी भाई आए हैं, किस शोबे से इनका ताल्लुक है, ये सब कुछ इनसे सुनना है। और आज कुछ आपको बाबुल मदीना कराची के बारे में भी बताएंगे, एक हमने डॉक्यूमेंट्री दोनों शहरों के लिए बनाई है, वो भी इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे। मदनी चैनल के नाज़रीन को बताते हैं कि टीम्स कितनी हैं, ये सिलसिला होगा कैसे। ज़हनी आज़माइश सीज़न 8 में डबल 12 टीम है, 24 टीम्स हैं और उसमें हमने 2 ग्रुप बनाए हैं। ज़रा हमें ग्रुप मक्की और ग्रुप मदनी की मालूमात दीजिए स्क्रीन पर, तमाम मदनी चैनल के नाज़रीन देख लें ताकि आपको समझ आ जाए कि ये सिलसिला कैसे आगे बढ़ेगा। जी दिखाइएगा ज़रा स्क्रीन पर। मक्की ग्रुप में मेरे पीछे इस्लामी भाइयों, ये बाबुल मदीना कराची, गुजरात, मरकज़ुल औलिया लाहौर, सखर, कोयटा, सरदाराबाद, गिलगित, जी बहुत दूर से टीम आ रही है इस बार, ओकाड़ा, मदीनतुल औलिया मुल्तान, नवाबशाह,
सुई बलूचिस्तान और साहेवाल, आप देख रहे होंगे कि किस तारीख को किसका किसके साथ मुकाबला है। और यहां एक और बड़ी अहम बात बतानी है कि जब ये यानी जितनी टीमें आ रही हैं आज, बाबुल मदीना और गुजरात के इस्लामी भाई हैं, हारने के बाद भी एक मौका मिलेगा हर टीम को, दूसरा मौका नहीं मिलेगा, एक मौका हर टीम को मिलेगा, दो मुकाबले का मौका मिलेगा, और उसके बाद अगर दोनों में वो हार गए तो फिर हम उन्हें तहाइफ देकर रुख्सत करेंगे। ज़हनी आजमाइश से कोई खाली हाथ नहीं जाता, पीछे रहकर भी तबरुकात और तहाइफ लेकर ही घर जाता है। हम अपने मेहमानों को खाली हाथ नहीं भेजेंगे। और कौन कौन सी टीमें हैं जी जनाब? यहाँ बाबुल मदीना मदनी, गुलजारे तैबा, रहमताबाद, एबटाबाद, मीरपुर खास, जमजम नगर हैदराबाद, रहीम यार खान, गुजरांवाला बमुकाबला घोटकी, इस्लामाबाद, और उसका मुकाबला है बैन अलकवामी। जी हाँ, बैन अलकवामी से मुराद पाकिस्तान के बाहर के कुछ इस्लामी भाई भी आए हुए हैं। कश्मीर का मुकाबला होगा डेरा अल्लाह यार से। ये 12 टीमें हैं हमारे ग्रुप मदनी में, तो गोया पाकिस्तान के कोने कोने से आशिकाने रसूल आएंगे इस मंच पर, और देखना यह है कि इस ज़हनी आजमाइश में वो कैसे पूरा उतरते हैं। जी अब शुरू करते हैं आज का मुकाबला मदनी चैनल के नाजरीन से। पहला सवाल, वो कौन से सहाबी रदी अल्लाह तआला अन्हु हैं जो इल्म दीन की नूरानी मजलिस सजाते हुए इल्म के तलबगारों को शरई मसाइल बताते और कुरान पाक सही तलफ्फुज और दुरुस्त मखारिज के साथ पढ़ना सिखाते थे? सहाबी रसूल होकर कुरान पाक को दुरुस्त मखारिज के साथ पढ़ना सिखाते थे, हम सब इस्लामी भाइयों के लिए कितना बड़ा दर्स है कि हमें मदरसतुल मदीना बालिगान में शिरकत करनी चाहिए, सहाबा का तरीका है। अब आते हैं कि इसका जवाब कहाँ मिलेगा, वो सहाबी का नाम, सहाबा तो बहुत सारे हैं। एक आपको मदनी चैनल के नाज़रीन को एक हिंट दे देता हूँ, एक इशारा दे देता हूँ, और वह इशारा ये है कि जनवरी का महनामा फैजान मदीना। जी हाँ, दावत इस्लामी ने जनवरी से जो खूबसूरत महनामा हमें अता फरमाया है उसको आप चाहें तो डाउनलोड कर लें। जिन खुश नसीबों ने वो महनामा अपने घर में बुक करवा लिया है तो ज़रा खोलिए, उसमें ये नाम मौजूद है सहाबी का, तो आपके जवाब का इंतज़ार रहेगा। सही जवाब देने वालों को भी इंशाल्लाह मुबारक तबरुकात, उनके घर के एड्रेस तक इंशाल्लाह, घर के दरवाजे तक अल्लाह ने चाहा तो पहुँचाए जाएंगे। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जनाब तारुफ हासिल करते हैं, पहले हम बात करते हैं हमारे गुजरात वालों से, ज़ाहिर मेहमान हैं हमारे, तो पहले गुजरात के इस्लामी भाइयों से अपनी बारी बारी अपना अपना नाम बताएंगे और किस शोबे से ताल्लुक़ है ये भी बताएंगे। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرا نام آفتاب اتاری ہے اور میں شعبہ تعلیم سے جو ہے ریلیٹ ہوں ماشاءاللہ ایک پرائیویٹ سکول کے اندر جو ہے ٹیچنگ کر رہا ہوں اچھا آفتاب بھائی آپ ٹیچر ہیں کون سا سبجیکٹ پڑھاتے ہیں स्कूल प्राइवेट स्कूल है, मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स जो है वो पढ़ाए जाते हैं। ठीक है, दूसरे भाई का नाम बताएंगे। मोहम्मद हसन रजा तारी, माशाल्लाह इमामत व खिताबत। अच्छा, कहाँ पर? गुजरात में। गुजरात किस मस्जिद के इमाम हैं हुजूर आप? जामिया मस्जिद हादी हुसैन। अरे भाई माशाल्लाह, इमाम साहब आए हैं हमारे मुकाबले में। जनाब तीसरे इस्लामी भाई। मोहम्मद वकास अतारी जी, इमामत व खिताबत, और मस्जिद का नाम सैयदना सिद्दीकी अकबर रदिल्लाहु तआला। माशाल्लाह माशाल्लाह, गुजरात से दो इमाम और एक शोब एक टीचर, तैयार हो जाओ कराची वालों, मुकाबला है इमामों से और उस्तादों से। जी कराची वाले अपना नाम बताएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मोहम्मद अहसन शहजाद अतारी जी, शोबा जामियतुल मदीना। अच्छा, तदरीस करते हैं या पढ़ते हैं उसमें? तालिबे तालिबे इल्म हैं। कौन से दर्जे में? सालिसा। तीसरे दर्जे के जामियतुल मदीना के तालिबे इल्म। जी हुजूर, दूसरे इस्लामी भाई। मोहम्मद इलियास अतारी, शोबा मदनी अतियात बॉक्स। मदनी अतियात बॉक्स के इलियास भाई, आप किसी सिलसिले में ज़हनी आजमाइश के तशरीफ भी लाए थे और कहाँ तक पहुँचे थे? हम ज़हनी आजमाइश के सिलसिला सीजन 6 में हमारी टीम थी और अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल फाइनल तक हमारी टीम गई। फाइनल आप जीते थे या फाइनल में पीछे रह गए थे? फाइनल में पीछे रह गए। अच्छा, रनर अप रहे थे, लेकिन सीजन 8 में फिर क्यों तशरीफ लाए, कोई पीछे खास वजह? घर वालों की भी ख्वाहिश थी और अपनी ख्वाहिश भी। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, मदीना भी देख लिया? मदीना भी। अच्छा, अभी जाने का इंतजार है। चलें जनाब, क्या मालूम सीजन 8 की सिलसिले की बरकत से मदीने शरीफ भी हाजिरी हो। तीसरे इस्लाम भाई भी हैं माशाल्लाह। जी गुलाम कादिर बिन मोहम्मद अकरम, जामियतुन नूर, बाबुल मदीना कराची। अच्छा माशाल्लाह, जामियतुन नूर में पढ़ते हैं आप। अच्छा, कौन से दर्जे में? दर्जे। अब माइक के आगे। दर्जे सादिसा। जी जनाब, एक तरफ असातिज़ा और इमाम साहिबान हैं और दूसरी तरफ जामियतुल मदीना के तलबा हैं। मुकाबला इंशाल्लाह उम्मीद है बहुत दिलचस्प और बहुत खूबसूरत होना है। गुजरात और बाबुल मदीना का मुकाबला है। बहुत सारे नाज़रीन ने गुजरात का नाम तो सुना होगा, मगर पाकिस्तान का ये शहर गुजरात कैसा है और उसके अंदर क्या क्या खसूसियात हैं, आइए एक मुख्तसर सी डॉक्यूमेंट्री गुजरात के बारे में देखते हैं। जी अल-इल्म नूर,
जिला गुजरात पाकिस्तान के सूबे पंजाब का एक जिला है। इसका मरकजी शहर गुजरात है। मशहूर शहरों में गुजरात, खारिया और सराय आलमगीर शामिल है। 1998 में आबादी का तखमीना 20,48,008 था। इसका रकबा 3192 मुरबा किलोमीटर है। ये शहर मशहूर शाहरा जीटी रोड पर वाक़े है। इस जिले के जनूब से दरिया चनाब और शुमाल से दरिया जेहलम गुजरता है। ये शहर सैकड़ों देहातों में घिरा हुआ है, जहां से लोग काम काज के लिए शहर का रुख करते हैं। जिला गुजरात के ज्यादातर लोग खेती बाड़ी करते हैं। ज्यादातर गंदुम, गन्ने और चावल की काश्त के लिए मौजूं है। तारीखी बाकियात, कई तारीखी इमारतें और बकायात खंडरों की शक्ल में पाक नईमी काबीना गुजरात के आसपास मौजूद हैं। पाक नईमी काबीना गुजरात बिजली के पंखों, फर्नीचर साजी, बर्तन साजी और जूतों की सनत में एक नाम रखता है। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल पाक नईमी काबीना गुजरात में तबलीग कुरान और सुन्नत की आलमगीर गैर सियासी तहरीक दावत इस्लामी का मदनी काम बहुत ही अहसन अंदाज में जारी है। मदनी चैनल के नाजरीन, दावत इस्लामी जिसको मस्जिद भरो तहरीक भी कहा जाता है, अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल आपकी दावत इस्लामी के तहत 5 मकामात पर मदनी मराकज कायम है, जहां कसीर इस्लामी भाई शिरकत फरमाते हैं। मदनी मुन्नों के मदरसों बनाम मदरसतुल मदीना की तादाद 12 है, जबकि मदनी मुन्नियों के मदारिस बनाम मदारिसुल मदीना लिल बनात की तादाद 3 है। मजीद इल्मे दीन हासिल करने का एक बेहतरीन जरिया जामियतुल मदीना भी है, जहां से इस्लामी भाई और इस्लामी बहनें आलिम और आलिमा का कोर्स कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल पाक नईमी काबीना गुजरात में दावत इस्लामी के तहत 4 जामियतुल मदीना कायम है, जहां सिर्फ इस्लामी भाई आलिम कोर्स की सआदत पा रहे हैं। इसके अलावा 4 मकामात पर जामियतुल मदीना लिल बनात भी मौजूद है, जहां से कसीर इस्लामी बहनें आलमा कोर्सेस की सआदत पा रही हैं। मदनी चैनल के नाजरीन, दीनों दुनिया की तालीम को आम करने के लिए दावत इस्लामी का एक बहुत ही प्यारा शोबा बनाम दारुल मदीना इस्लामिक स्कूल सिस्टम भी कायम है, जहाँ से कसीर मदनी मुन्ने और मदनी मुन्निया दीनी और दुनियावी तालीम हासिल करने में मशगूल है। मदनी चैनल के नाजरीन, उम्मत की खैरख्वाही के जज्बे से सरशार आपकी दावत इस्लामी के तहत पाक नईमी काबीना गुजरात में 215 मकामात पर दर्स फैजान सुन्नत की तरकीब होती है और 6 मकामात पर तावीज़ादे अतारिया के बस्ते यानी स्टॉल भी लगाए जाते हैं। कुतुब बीनी के शौकीन अफराद के लिए 2 मकामात पर मकतबतुल मदीना भी कायम है, जहां से मुख्तलिफ मौजूआत पर मुश्तमिल रिसाले और किताबें तलब की जा सकती हैं। आप भी दावत इस्लामी के साथ शामिल होकर नेकी की दावत की धूम मचाने में शामिल हो जाएं। अल्लाह करीम पाक नईमी काबीना गुजरात समेत दुनिया भर में दावत इस्लामी का मदनी काम आम फरमाए और अल्लाह ताला हम सब की बेहिसाब मगफिरत फरमाए। आमीन। माशाअल्लाह, अल्लाह करीम पाकिस्तान के तमाम ही शहरों को हरा भरा रखे, खुशहाल रखे। और गुजरात से आए हुए आशिकान रसूल आज मौजूद हैं, और मुझे बड़ी उम्मीद है कि गुजरात के बहुत सारे आशिकान रसूल आज सिलसिले में शामिल होंगे। हमारी दुआ है कि वहाँ के रहने वाले आशिकान रसूल की रब खैर फरमाए और वहाँ दावत इस्लामी को भी मज़ीद तरक्की अता फरमाए। बाबुल मदीना कराची दावत इस्लामी का मरकज़ भी यहीं है और पाकिस्तान का अहम तरीन शहर है। आइए बाबुल मदीना कराची के बारे में भी कुछ देखते और सुनते हैं। सिंध पाकिस्तान के 4 सूबों में से एक सूबा है, जो बर्रे सगीर के कदीम तरीन तहजीबी विरसे और जदीद तरीन मुआशी और सनती सरगर्मियों का मरकज है। सिंध पाकिस्तान का जुनूब मशरकी हिस्सा है। सिंध की सूबाई जबान सिंधी और सूबाई दारुल हुकूमत कराची है। कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर और सनती, तिजारती, तालीमी, मवासलाती और इक्तिसादी मरकज है। कराची दुनिया के चंद बड़े शहरों में से है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा हवाई अड्डा भी कराची में कायम है। कराची 1947 से 1960 तक पाकिस्तान का दारुल हुकूमत भी रहा। मौजूदा कराची की जगह पर वाकई कदीम माहीगीरों की बस्तियों में से एक का नाम कोलाची जो गोट था। कराची की असल तारीख कोलाची जो गोट से शुरू होती है। समुंदर के किनारे आबाद इस गांव में कोलाची नामी कबीला आबाद था, जिसके बायस इसे कोलाची जो गोट का नाम दिया गया।
बाद अजां इस नाम में वक्त के साथ तब्दीली आती गई, जिसके मुताबिक माई कलाची से माई कलाची और फिर कराची हो गया। पाकिस्तान का पहला दारुल हुकूमत और बैनुल अक्वामी बंदरगाह होने की वजह से शहर में सनती सरगर्मियां दीगर शहरों से कबल शुरू हो गईं। कराची शहर का रकबा कमोबेश 3530 मुरब्बा किलोमीटर और 1360 मुरब्बा मील है। कराची की आबादी इस वक्त गैर सरकारी और बैनुल अक्वामी जराए के मुताबिक 24 मिलियन है। इस शहर को अमीरे अहले सुन्नत दामत बरकातुहुमुल आलिया बाबुल मदीना भी कहते हैं, क्योंकि इसी शहर से इस खित्ते की परवाजें मदीना शरीफ की तरफ रवाना होती हैं। इसलिए इस शहर को बाबुल मदीना यानी मदीना शरीफ का दरवाजा कहा जाता है। शहर का कदीम एयरपोर्ट टर्मिनल अब हज परवाजों के लिए इस्तेमाल होता है और आपकी दावत इस्लामी के तहत यहाँ और दुनिया भर में हुज्जाजे किराम और जायरीन मदीना की तरबियत का सिलसिला किया जाता है। मदनी चैनल के नाज़रीन, तबलीगी कुरान और सुन्नत की आलमगीर गैर सियासी तहरीक दावत इस्लामी, जो की दुनिया भर में मुख्तलिफ शोबा जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले लोगों की इस्लाह के लिए मसरूफ अमल है। इस तहरीक का आलमी मदनी मरकज फैजान मदीना भी बाबुल मदीना कराची में मौजूद है और दावत इस्लामी का आगाज भी इसी शहर से हुआ और इसी आलमी मदनी मरकज से दुनिया भर के लोग सौम व सलात सुन्नत व आदाब की खुशबू पा रहे हैं। तबलीगी कुरान व सुन्नत की आलमगीर गैर सियासी तहरीक दावत इस्लामी 102 से जायद शोबा जात में कुरान व सुन्नत का पैगाम आम कर रही है। बाबुल मदीना कराची में तबलीगी कुरान व सुन्नत का काम करने वाले 102 शोबा जात में से चंद शोबा जात की तफसील कुछ इस तरह से है। बाबुल मदीना कराची में दावत इस्लामी के तहत दारुल इफ्ता अहले सुन्नत की तादाद 5 है। बाबुल मदीना कराची में आलमी मदनी मरकज फैजान मदीना के साथ साथ दीगर 11 मकामात पर दावत इस्लामी के हफ्तावार सुन्नतों भरे इज्तिमात का सिलसिला होता है। तावीजात अत्तारिया, बाबुल मदीना कराची में इस्लामी भाइयों के 120 मकामात पर और इस्लामी बहनों के कसीर मकामात पर तावीजात अत्तारिया के बस्ते लगाए जाते हैं, जिन पर महाना मरीजों की तादाद 61,000 से जायद है, जिनको 70,000 से जायद फी सबीलिल्लाह तावीजात अत्तारिया दिए जाते हैं। बाबुल मदीना कराची में जामियतुल मदीना लिल बनात यानी इस्लामी बहनों के जामियतुल मदीना की तादाद 41 है, जिसमें 3,391 इस्लामी बहने फी सबीलिल्लाह आलिमा कोर्स करने की सआदत पा रही है। जामियतुल मदीना लिल बनीन यानी इस्लामी भाइयों के जामियातुल मदीना की तादाद 36 है, जिनमें 3,910 तुलबा फी सबीलिल्लाह आलिम कोर्स करने की सआदत पा रहे हैं। दारुल मदीना, बाबुल मदीना कराची में दावत इस्लामी के तहत दीनी और दुनियावी तालीम हासिल करने के लिए दारुल मदीना इस्लामिक स्कूल सिस्टम का आगाज किया है, जिसकी 15 शाखे बाबुल मदीना कराची में मौजूद है, जिनमें 4,510 तुलबाए किराम और 458 मदनी अमला तालीम और ताल्लुम में मसरूफ हैं। खुद्दामुल मसाजिद, मजलिस खुद्दामुल मसाजिद के तहत बाबुल मदीना कराची में कसीर मसाजिद की तामीर की जा चुकी है। मजीद 19 मसाजिद की तामीरात का काम जारी है। आइम्माए मसाजिद, बेशुमार मसाजिद ऐसी हैं जिनके आइम्माओ मुअज्जिनीन और खादमीन के मुशाहिरे यानी तनख्वाहों का मस्जिद इंतजामिया खातिर ख्वाह इंतजाम नहीं कर पाती, लिहाजा उन हजरात की खैर ख्वाही में तनख्वाहों की अदायगी का भी दावत इस्लामी की जानिब से सिलसिला है। इसके अलावा भी आपकी दावत इस्लामी के तहत हिफ्ज़ो नाजरा की तालीम आम करने के लिए मदारिसुल मदीना लिल बनीनो लिल बनात और मदरसतुल मदीना बालग कसीर तादाद में मौजूद हैं। बिल्तफसील मदरसतुल मदीना निलबनीन की तादाद 407 और मदरसतुल मदीना निलबनात की तादाद 231 और मदरसतुल मदीना बालिगान की तादाद तकरीबन 1100 है। इसके अलावा दावत इस्लामी के तहत 7 मकामात पर मकतबतुल मदीना कायम है और कसीर मकामात पर
मकतबतुल मदीना के बस्ते यानी बुक स्टॉल लगाए जाते हैं। आए रोज कसीर तादाद में इस्लामी भाई 3 दिन, 12 दिन, 30 दिन और 12-12 माह के मदनी काफिलों में सफर करते, मुख्तलिफ कोर्सेज में दाखिला लेते और अपनी दुनिया आखिरत संवारने की कोशिश फरमाते हैं। आप भी दावत इस्लामी से वाबस्ता होकर सुन्नतों की खिदमत में दावत इस्लामी का साथ दें। एक बार आप दावत इस्लामी के माहौल में आकर देखें, इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल आप खुद अपने दिल में राहत और खुशी पाएंगे। अल्लाह हम सबको प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के मुताबिक जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। अल्लाह करम ऐसा करे तुझ पे जहां में, ऐ दावत इस्लामी तेरी धूम मची हो। माशाल्लाह माशाल्लाह, बाबुल मदीना कराची में है ही इतना कुछ कि उसको दिखाने के लिए कुछ ज़्यादा वक्त लग जाता है। बहरहाल दोनों मुबारक शहर हैं और अल्हम्दुलिल्लाह गुजरात तो वो शहर है जिससे मैं यूँ भी बड़ा प्यार है कि मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाहि तआला का मज़ार पुरानवार भी वहाँ मौजूद है, मुफस्सिर कुरान हैं। चलते हैं मेरे बीच इस्लामी भाइयों, अब आज आपको ये बताते हैं कि आज के सिलसिले में जो सेगमेंट्स हैं किस किस राउंड पर और किस किस सेगमेंट पर मुकाबले होंगे। आइए देखते हैं स्क्रीन पर आज के मुकाबले का अंदाज़। जी इल्म नूर है, इसके अंदर इंशाअल्लाह 10 सवाल होंगे, हर टीम से 10-10 सवालात होंगे और उसके हर सवाल के जवाब पर 2 नंबर दिए जाएंगे। इश्क के बोल इसमें 5-5 सवालात होंगे, ये अशआर हैं और ये अशआर इन्हें तक मुकम्मल करने होंगे। तीसरा सेगमेंट ये न्यू सेगमेंट है, नया अंदाज़ है, ज़हनी आजमाइश की जो एप्लीकेशन है, अगर अभी तक मदनी चैनल के नाज़रीन आपने डाउनलोड नहीं की तो उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें क्योंकि आप भी हमारे साथ इस मुकाबले में अपने घर में बैठकर शामिल हो सकेंगे। चौथे नंबर पर जो सेगमेंट होगा फैज़ान मिसवाक और 5वां सेगमेंट बहुत खूबसूरत समझाइए मगर इशारों से और 6ठा सेगमेंट होगा सफ़र है मगर अकेले। ये डिसाइडिंग डिसाइडर होगा और इसके बाद पता चलेगा कि आज के मुकाबले में कौन आगे बढ़ जाते हैं कौन पीछे रह जाते हैं। आइए शुरू करते हैं पहला सेगमेंट जिसका नाम है इल्म नूर है। गुजरात से हम अपने सिलसिले का आगाज करते हैं। एक बात आपको बतानी है मंदी चल के नाजरीन, हमने ये क्यों आज हमारे सेगमेंट का नाम आज से रखा है फैज़ान अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु। सैयदना अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु बड़े अजीम सहाबी हैं मगर उनके बारे में आता है कि आप खुद फरमाते हैं कि जब मैं कोई बात सुनता था नबी पाक अलैहिस्सलाम की तो वो भूल जाया करता था, जहन में रहती नहीं थी। एक बार नबी पाक अलैहिस्सलाम से अर्ज़ की, हुजूर मैं आपके इरशादात सुनता हूँ मगर याद नहीं रहते। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ऐ अबू हुरैरा अपनी चादर को बिछाओ। सैयदना अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी चादर को बिछाया, नबी पाक ने मुट्ठी मुबारक को हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु की चादर में डाल दिया। बज़ाहिर कुछ नज़र नहीं आ रहा था मगर मेरे आका ने फरमाया, ऐ अबू हुरैरा इस चादर को अपने सीने से लगाओ। मैंने वो चादर सीने से लगा ली। कहते हैं वो दिन है उसके बाद में नबी पाक की कोई बात नहीं भूला, कोई इरशाद नहीं भूला, ऐसा हाफजा मजबूत हो गया कि हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु सहाबा की कसीर जमात में सबसे ज्यादा, ऐ मेरे मीठे इस्लामी भाइयों आपको हदीसें याद थी और सबसे ज्यादा रिवायतें भी। जी हाँ, अहदीस की रिवायतें बहुत सारे सहाबा ने की मगर वो रावी जिन्होंने 4364 हदीसें रिवायत की, आपकी रिवायत शुदा हदीसें जो हैं वो हदीस की किताबों में मौजूद हैं, सबसे ज़्यादा रिवायत करने वाले हदीसों को हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु हैं। अल्लाह ने ऐसा बाकमाल हाफ़ज़ा दिया, कहते हैं जब से नबी पाक ने चादर में कुछ डाला है, उस चादर को सीने से लगाया है, वो दिन है उसके बाद कोई बात नहीं भूला। तो हमने उन्हीं की निस्बत से आज से एक नया अवार्ड एक नया इनाम इंशाअल्लाह हमने शुरू किया है, फैज़ान अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु। देखेंगे इन 6 इस्लामी भाइयों में से कौन से इस्लामी भाई वो इनाम लेकर अपने घर को जाते हैं। इल्म नूर है सेगमेंट शुरू करते हैं और गुजरात वालों से पहला सवाल करते हैं। जनाब आप तैयार हैं, 25 सेकंड आपके पास होंगे, आप बिल्कुल मशवरा करेंगे लेकिन मशवरा करने के बाद जब एक बार जवाब दे देंगे उसके बाद उसे तब्दील नहीं कर सकेंगे। पहला सवाल, इमाम गजाली रहमतुल्लाह तआला के मुताबिक पानी पीने में हर सांस के बाद क्या पढ़ना चाहिए?
माशाल्लाह हमारे सिलसिले में आपको मदनी चैनल के नाज़रीन बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा। पानी हम रोज़ाना ही पीते हैं, अब देखें हर सांस में क्या पढ़ना चाहिए ये भी सीख लेते हैं। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह ताला अलैह इरशाद फरमाते हैं कि पानी बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर शुरू करें और पहली सांस के बाद अल्हम्दुलिल्लाह, दूसरी सांस के बाद अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन और तीसरी सांस के बाद अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम पढ़ें। सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह, जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। ज़ैनी आज़माइश सीज़न 8 का पहला सवाल और उसका जवाब भी दुरुस्त दिया। मैं भी दोहरा लेता हूँ, आप भी दोहरा लें। पानी तो रोज़ पीते हैं, ये तो हमें पता है ना कि तीन सांस में पानी पीना है, लेकिन जब पहला घूंट पिए पहले सांस के बाद क्या कहेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह। जब दूसरा घूंट पिएंगे दूसरे सांस के बाद क्या कहेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। और जब तीसरा घूंट पिएंगे उस सांस के बाद क्या कहेंगे? अर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम। सुभानअल्लाह, इमाम गजाली ने कितना प्यारा हमें वजीफा बता दिया है। मैं भी अमल की नीयत करता हूं, आप भी अमल की नीयत कर लें। चलें जनाब, सिलसिला भी जारी है और अमल की नीयतें भी जारी हैं। पहला सवाल है बाबुल मदीना कराची वालों से। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने बर्तन में सांस लेने या उसमें फूंकने से मना फरमाया, इससे क्या मुराद है? बर्तन में सांस लेना जानवरों का काम है। बर्तन में जो सांस लेना है बाज़ुकात ये जहरीला भी होता है, जिसकी वजह से ये नुकसानदेह हो सकता है। और फूंक जो है वो बर्तन में मार सकते हैं, जबकि दुरूद पाक या बिस्मिल्लाह या कोई ज़िक्र करके अगर फूंक मारेंगे तो ये वैसे शिफा होगा, इसके अलावा नहीं। जनाब बड़ी खूबसूरत बात है कि बर्तन में कुछ लोग चाय ठंडी करने के लिए फूंक मार रहे होते हैं, दूध को ठंडा करने के लिए फूंक मार रहे होते हैं, तो नहीं करना चाहिए। जानवरों का काम लिखा गया, बताया गया, और इसमें सांस में बाज़ुकात जरासीम बैक्टीरियाज भी होते हैं, साइंस भी आज ये कहती है। लेकिन अगर दम करने के लिए फूंक मारी जाए दुरूद पाक पढ़कर अल्लाह का जिक्र करके तो वो ठीक है। अब जनाब तो ये जो है जवाब इनका हम दुरुस्त मान रहे हैं, जवाब दुरुस्त है। तो अब आते हैं जनाब हम हमारे गुजरात के इस्लामी भाइयों की तरफ। असाबे सुफा को असाबे सुफा क्यों कहते हैं? हाय हाय, अल्लाह करीम वो मुबारक मकाम हमें देखना नसीब फरमाए जिसको असाबे सुफा की जगह कहते हैं। असाबे सुफा को असाबे सुफा इसलिए कहा जाता है कि मस्जिद नबी के अंदर एक चबूतरा था, सायादार जगह थी, जहाँ पे कुछ सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान बैठ कर प्यारे अकाल सलातम से इल्म दीन हासिल किया करते थे, इस वजह से उन्हें असहाबे सुफा कहा जाता। चबूतरा कहते हैं सुफा को, चबूतरे के पास वो उस जगह पर बैठने वाले सहाबा असहाबे सुफा कहलाते, और ये बड़े मिस्कीन सहाबी थे, बड़े गरीब सहाबी थे, लेकिन नबी पाक अलैहिस्सलाम से इल्म दीन हासिल करने के लिए वहाँ गोया नबी पाक के दर पर डेरा डाले रहते थे। असहाबे सुफा बड़े मुबारक सहाबा हैं। सैयदना अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला जिनके नाम से आज हमने ये जो हमने सुना है कि नाम का आगाज किया है, ये भी असहाबे सुफा में से थे। अल्लाह करीम असहाबे सुफा पर अपनी करोड़ों अनवारों तजल्लियात की बारिश बरसाए और हम सबको असहाबे सुफा का वो मकाम जो मस्जिद नबवी शरीफ में है वो देखना नसीब फरमाए। जवाब दुरुस्त है। जनाब वो कौन से सहाबी थे जो मस्जिद नबवी की तामीर के वक्त एक ईंट अपनी तरफ से और दूसरी ईंट नबी पाक अलैहिस्सलाम की तरफ से लाते? अल्लाह अल्लाह, मस्जिद नबवी की तामीर है और सहाबा ईंटें उठाकर ला रहे हैं, क्या मंजर होगा। हजरत अम्मार बिन यासिर रदियल्लाहु ताला अन्हु, आपने कहा हजरत अम्मार बिन यासिर रदियल्लाहु ताला अन्हु, जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। तैयारी मजबूत लगती है जनाब। तीसरा सवाल है गुजरात वालों से, खुलफाए अरबा के बाद सहाबा में कौन अफजल है? खुलफाए राशिदीन भी ने कहा जाता है, उनके बाद सहाबा में कौन अफजल है? खुलफाए राशिदीन के बाद अशरम वशरा रदिल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत हसनैन करीम रिदवानुल्लाहि ताला अलैह, और बद्र उहद, और फिर अस्हाबे बैत रिज़वान रदिल्लाहु ताला अन्हु। जी, खुलफाए राशिदीन के बाद, ये ज़रा तरतीब बड़ी खूबसूरत है, याद होनी चाहिए। खुलफाए राशिदीन के बाद बकिया अशराए मुबशरा, फिर हज़रत हसनैन करीमैन, अस्हाबे बदर, फिर उहद, अस्हाबे बैत रिजवान, इनकी अफजलियत है, ये तरतीब है, और ये सब कतई जन्नती हैं। सुभान अल्लाह, जवाब दुरुस्त है। अच्छा, खुलफाए राशिदीन की बात चली है तो इनकी जो अफजलियत है इसकी तरतीब भी बयान करें। खुलफाए राशिदीन में सबसे अफजल अंबिया कराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के बाद
حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پھر علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ اشرہ مبشرہ میں سے بھی ہیں اور یہ خلفائے راشدین. یاد رہے کہ یہ ان کی جو خلافت ہے یہ فضیلت کی ترتیب پر ہے، یعنی جو عند اللہ اللہ کے نزدیک افضل و اعلیٰ ہے وہ پہلے خلافت پاتا گیا، نہ کہ افضلیت بر ترتیب خلافت ہے، یعنی جیسی ان کی افضلیت اللہ کی بارگاہ میں تھی ویسے ان کو یہ خلافت کا مرتبہ ملتا گیا. سیدنا صدیق اکبر، پھر سیدنا عمر فاروق، پھر حضرت عثمان غنی، اور پھر مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم. جواب یہ بھی درست ہے. جناب وہ شعر یاد آ گیا ہمارے امام صاحب، اگر وہ شعر سنا دیں کہ ایک ہی شعر میں شاعر نے ان چاروں اصحاب کا کیا خوبصورت تذکرہ کیا ہے. جس وقت خدمت میں ان کی بو بکر و عمر عثمان و علی، اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا. جس وقت تے خدمت میں ان کی، جس وقت تے خدمت میں ان کی بو بکر و عمر عثمان و علی، ہاں بو بکر و عمر عثمان و علی، اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا. اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا. میں ایک اور شعر بھی سننا چاہ رہا ہوں. ایک سمت عمر صدیق ادھر، عثمان ادھر، ان جگمگ جگمگ تاروں میں، ان جگمگ جگمگ تاروں میں، مہتاب کا عالم کیا ہوگا، مہتاب کا عالم کیا ہوگا. سبحان اللہ. اعلیٰ حضرت کا ایک شعر ہے. امام صاحب کی بھی ایک ذہنی آزمائش کر لیتے ہیں. سلسلے میں آپ نہیں آئے لیکن ہم نے چھوڑنا تو پھر بھی نہیں آپ کو، اور آپ بہت اچھا وہ کلام پڑھتے ہیں. اشارہ دے دیتا ہوں، اعلیٰ حضرت نے اپنے ایک ہی شعر میں ان چاروں کا تذکرہ کیا، نام بھی نہیں لیا اور چاروں کی بات بھی بڑی پیاری کی. تحفہ بتا دیں، شاید دلی یاد آئے. برابر میں ہی تحفہ پڑا ہے، جو پسند کریں اٹھا لیں. چلیں دیکھیں، ہاتھ اٹھنا شروع ہو گئے ہیں. کلام بتا دیتا ہوں، چلیں ذرے جھڑ کر. شعر میں پتا ہے، قریب پہنچ گئے ہیں. ذہن میں نہیں آ رہا. صدقو، صدق و عدل و کرم و ہمت میں، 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 چار سو شورے ہیں ان چاروں کے، چار سو شہرے ہیں ان چاروں کے، چار سو شہرے ہیں ان چاروں کے. کیا خوبصورت بات کی ہے، صدق و عدل و کرم و ہمت میں. صدق سیدنا ابوبکر صدیق ہیں، عدل حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی عدالت ہے، کرم حضرت عثمان غنی کی سخاوت ہے، اور ہمت مولا علی کی شجاعت ہے. چار سو شہرے ہیں، چار سو شہرے ہیں ان چاروں کے. اللہ تعالیٰ تربت خلفائے راشدین پر اپنی کروڑوں انوار و تجلیات کی بارش برسائے. سوال ہے گجرات والوں سے، عقیقہ کے کیا معنی ہیں؟ عقیقہ کے معنی ہے کاٹنا، یعنی ذبح کرنا یا کاٹنا. عقیقہ کے اوپر جانور جو ہے اس کو ذبح کیا جاتا ہے، اس لیے اس کو عقیقہ کہا جاتا ہے. عقیقہ کے لفظی معنی کاٹنا الگ کرنا ہے، اور اس کے شرعی معنی یہ ہے کہ بچہ پیدا ہونے کے شکریہ میں جو جانور ذبح کیا جاتا ہے اس کو عقیقہ کہتے ہیں. جواب درست دیا ہے. کیا عقیقہ نہ کرنے والا گنہگار ہوتا ہے؟ عقیقہ کرنا سنت مستحبہ ہے، عقیقہ نہ کرنے والا گنہگار نہیں ہوتا. اگر اتنی استطاعت نہیں ہے کہ عقیقہ کر سکے تو اس پر عقیقہ نہیں. جی جناب، عقیقہ فرض یا واجب نہیں ہے، صرف سنت مستحبہ ہے، ترک گناہ نہیں. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. پانچواں سوال ہے، امامہ شریف باندھنے کے آداب کیا ہیں؟ گجرات کے تینوں اسلامی بھائیوں کے سروں پر امامہ ہے، ذرا کچھ آداب بھی بیان کر دیجئے. امامہ شریف باندھنے کے لیے سب سے پہلے جگہ کا پاک ہونا ضروری ہے. قبلہ رخ کھڑے ہو کر دائیں طرف سے شروع کریں کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام
दाईं तरफ से जो भी काम करते आप सरकार सलाम दाईं तरफ से हर काम को शुरू करना पसंद फरमाते जी। इमामे को पाकी की हालत में यानी खुद भी पाक हो पाकी की हालत में किबला रू खड़े होकर बांधे। मुनासिब यह है कि अमामा बांधने में पहला पेच दाहनी जानिब से ले जाए कि यह हदीस में है और नबी पाक अलैहिस्सलाम हर काम में दाईं तरफ से इब्तिदा को पसंद फरमाते थे, यहाँ तक कि मेरे आका अपना मुबारक जूता पहनते वक्त भी पहले अपना मुबारक पैर दाएँ जूते में दाखिल फरमाते। जवाब दुरुस्त दे दिया है। आम तौर पर अमामा बांधे तो क्या दुआ पढ़े? अमामा बांधने की भी दुआ है जनाब, इसके बारे में लीजिए। इसके बारे में सैयदना अनस रदी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम कपड़े पहनो तो ये दुआ पढ़ो, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कसानी हाज़ा थौब व रज़क़नीही मिन गैरि हौलिम मिन्नी वला कुव्वा। जब ये दुआ पढ़ेगा तो क्या होगा, इसकी फजीलत भी है ना हदीस में, उसके पहले के गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे, उसके अगले गुनाह बख्श दिए जाएंगे। जवाब दुरुस्त दे दिया है। बड़ी प्यारी दुआ है, जब भी कपड़ा पहने तो ये दुआ पढ़ें, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कसानी हाज़ा थौब व रज़क़नीही मिन गैरि हौलिम मिन्नी वला कुव्वा। सुभानअल्लाह, दुआएं भी सीखने को मिलती जा रही हैं। और कितनी प्यारी दुआ है कि लिबास पहने अमामा पहने और दुआ पढ़ें और गुनाह माफ़ हो जाएँ, क्या बात है मदीने की। चलें जनाब, पाँच पाँच सवाल हो गए, यहाँ भी इस्लाम भाई आए हैं, इनसे भी कोई सवाल किया जाता है। यार कौन जवाब देगा? चलें पहले तो यूसुफ भाई से पूछते हैं क्या तोहफा देंगे। ज़ैनी आज़माइश सीज़न 8 का पहला तोहफा क्या होगा? दावत इस्लामी के इशाती इदारे मकतबतुल मदीना की बहुत ही खूबसूरत मतबूआ किताब, और ये ऐसे मौजू पर है अब्दुल हबीब भाई किताब कि ऐसे मौजू पर इतनी ज़खीम किताब नहीं मिलती, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह शेख तरीकत अमीर अहले सुन्नत ने 500 सफहात पर मुश्तमिल एक बहुत ही खूबसूरत किताब हमें दी, गीबत की तबाहकारियां। सुभानअल्लाह, 230 रुपये हदिया है इस किताब का, और मदनी चैनल के नाज़रीन इसे मकतबतुल मदीना से हासिल भी कर सकते हैं और दावत इस्लामी की वेबसाइट से डाउनलोड भी कर सकते हैं। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। चलें, बड़ा आसान सा सवाल, पहला है ना सिलसिला तो आसान सवाल कर लेते। वो कौन से दो शहर हैं जहां दज्जाल दाखिल नहीं हो सकेगा? कौन से दो? अपनी जगह पर बैठेंगे, हाथ उठाएंगे, जबान से कुछ नहीं कहेंगे, इंशाल्लाह वो माइक लेकर खुद आप में से किसी के पास पहुंचेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम व बरकातहू। मक्का मुकर्मा और दूसरा मदीना मुनव्वरा। मक्का पाक और मदीना मुनव्वरा, जवाब दुरुस्त दे दिया है। जनाब कितने दिनों में पढ़ लेंगे, ये भी कोई नियत हो जाए ना किताब की। माशाल्लाह, तस्बीह भी मदीने की दी है आपने तो 313 313 दुरूद की भी नियत हो जाए, क्या बात है रोजाना। इंशाल्लाह हैं, हर असर की नमाज के बाद पढ़ने की नियत, असर की नमाज के बाद रोजाना पढ़ेंगे इंशाल्लाह, और 313 बार दुरूद पाक भी, क्या बात है मदीने की। सुभान अल्लाह। अब एक और सवाल कर लेते हैं यहाँ मौजूद इस्लामी भाइयों से। हदीस पाक के मुताबिक जो 40 कदम जनाजा ले चले उसे क्या अजर मिलता है? क्या तोहफा देंगे जनाब? देखते हैं और माइक किसके पास जाता है। बहुत ही खूबसूरत खजूर मदीना। हाँ, और इंशाल्लाह अज़ वजल मुकद्दस पानी का मुकद्दस पानी का मजमुआ और खजूर मदीना। 40 कदम जनाजा ले चले उसे क्या अजर मिलता है? उसे उसके 40 गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। बेटा जरा करीब करेंगे। उसके 40 गुनाह माफ किए जाते हैं। 40 कौन से गुनाह? कबीरा गुनाह। जी जनाब, 40 कदम जनाजा ले चले उसके 40 कबीरा गुनाह मिटा दिए जाएंगे, हदीस पाक में आया, जवाब दुरुस्त दे दिया है। और ये कितनी बड़ी हौसला अफजा बात है मदनी चैनल के नाज़रीन के 40 कबीरा गुनाह। लोग जनाजे में जाते हैं कांधा नहीं देते, हमें जनाजे को कांधा देना चाहिए, ही हमारा ही फायदा है। बहुत कम मैंने ऐसे आमाल पढ़े हैं जिसमें बराहे रास्त कबीरा गुनाह मुआफ होने की नवीद सुनाई गई हो, बिशारत सुनाई गई हो। एक काम है, चले अभी पूछ लेता हूं, एक और तोहफा। आबिद बापू लाएं जनाब। वो कौन सा काम है, इशारा दे देता हूं, हज पर वो काम किया जाता है, हर काम पर एक कबीरा गुनाह माफ, वो कौन सा काम है? जनाब हाथ उठाएं, अब देखिए कितने सारे हाथ उठते थे, अब हाथ नहीं उठ रहे। अरफा में क्याम करने पर जो नहीं, वो तो सारे इंशाल्लाह गुनाह माफ हो जाएंगे। वो ऐसा अमल है जो अमल हज के लिए जरूरी है और कई बार वो करना पड़ता है, मगर हर अमल पर कबीरा गुनाह माफ, एक कबीरा गुनाह माफ का वादा है। थोड़ा मुश्किल, अल्लाह करे आप जल्दी जल्दी हज पर जाएं, लेकिन हज तरबियती इज्तिमा में जिन्होंने शिरकत की उन्हें याद होगा। जी लगता है मुझे ही जवाब देना पड़ेगा। जब तवाफ करते हैं तो हर कदम पर एक नहीं, ये फजीलत मैंने नहीं पढ़ी जी, जो मेरे जहन में जो बड़ी मशहूर भी है और बड़ी प्यारी। आखिरी जवाब ले लें फिर उसके बाद मैं ही बता देता हूँ। जी
कंकरी मारने। अल्लाह, जमरात को जब रमी की जाती है, कंकरी मारी जाती है, हर कंकरी मारने पर एक कबीरा गुनाह माफ होता है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। हमारे मदनी मुन्ने को जो है तस्बीह मदीना, अरे वाह, खजूर मदीना, अरे वाह, सुभान अल्लाह, उर्दू पढ़ना आती है। चले जी, आपको किताब माशाल्लाह फारूक आजम रजी अल्लाह, ये इनसे पूछे कहाँ पढ़ा इन्होंने, कैसे सीखा ये? जी अच्छा, ये कुछ बैरूनी इमदाद भी लग रही है। चले जनाब, अल्लाह करीम आपको आपके वालिदैन के साथ हज की सआदत नसीब करे। माशाल्लाह, बड़ा प्यारा जवाब दिया जनाब। सल्लु अलल हबीब। हाँ, बहुत सारे तोहफे हमारे मदनी मुन्ने ने ले लिए हैं और अब शुरू करते हैं ज़हनी आजमाइश इल्म नूर है का पांच सवाल। आधा सेगमेंट हो गया है और अब छठे सवाल की तरफ चलेंगे जनाब। सवाल है हमारे गुजरात के इस्लामी भाइयों से, वो कौन सी सूरत है कि जिसमें वुजू करने वाले को बहुक्म हदीस दुगना सवाब मिलेगा, डबल सवाब, वो कौन सा तरीका है जिसमें वुजू करने वाले को मिलता है? जबकि वुजू करना मुश्किल हो, जैसा कि सर्दी के दिनों में ठंडे पानी से वुजू करना, अगर इस हालत में वो वुजू करेगा तो उसे दुगना सवाब दिया जाएगा। कोई और सूरत भी है इसके अलावा? या आपके जवाब तो दुरुस्त है, लेकिन प्लस इसमें कुछ और भी कर दें अगर है तो आपको मालूम हो। सर्दी में, थकन में, नज़ले, ज़ुकाम, दर्द सर, बीमारी में जब वुजू करना दुश्वार होता है मगर फिर भी कोई ऐसे वक्त में वुजू करे तो उसके लिए बहुक्म हदीस डबल यानी दुगना सवाब होता है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह, कितना प्यारा मजहब है हमारा, थोड़ी सी मुश्किल उठाएं तो सवाब भी बढ़ जाता है। अफ़दलुल आमाल अहमजुहा, जब भी तो कहा जाता है अफजल अमल वो है जो मुश्किल हो। बाज़ औक़ात सर्दी में लोग नमाज छोड़ देते हैं, दर्द सर हो तो इबादत छोड़ देते हैं, अरे इस मौके पर तो ज़्यादा सवाब है, मुश्किल और मुशक्क़त उठाएंगे तो नेकियाँ भी ज़्यादा हैं, तो फिर क्यों ना ज़्यादा नेकियाँ उठाई जाएँ। जवाब दुरुस्त दे दिया है गुजरात वालों ने। बाबुल मदीना वालों की बारी है। कयामत के दिन आमाल नामा लोगों को कैसे दिया जाएगा? कयामत के दिन हर शख्स को नामा आमाल दिया जाएगा, मोमिन को उसके सीधे हाथ में और जो बदकार होगा उसको उल्टे हाथ में, और कुफार को सीना तोड़कर उल्टा हाथ पीछे ले जाकर नामा आमाल दिया जाएगा। अल्लाह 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 अल्लाह, कयामत के दिन हर शख्स को उसका नामा आमाल दिया जाएगा, नेकुकार के दाहिने हाथ में यानी दाएं हाथ में, बदों के बाएं हाथ में, और काफिर को सीना तोड़कर उसका बायां हाथ उसके पसे पुश निकालकर पीठ के पीछे दिया जाएगा। हम रब करीम से दुआ करते हैं कि या अल्लाह हमारा नामा आमाल हमें दाएं हाथ में हता फरमा और आसानी के साथ हमारा हिसाब फरमा। अल्लाहुम रब्बना हासिबनी हिसाबन यसीरा, आमीन। जवाब दुरुस्त दे दिया है। बताएं गुजरात वाले, बंधा हुआ इमामा शरीफ खोल कर फिर से बांधना हो तो कैसे खोला जाए? अगर अब इमामा खोलने की बारी है तो कैसे खोला जाए? जब दोबारा इमामा बांधने का इरादा करे तो जिसी तरह बांधा था उसी तरह एक एक पेच करके खोले, एक ही दफ़ा में ज़मीन पर ना डाल दे। जी जनाब, मुस्तहब यह है कि जिस तरह लपेटा था उसी तरह एक एक पेच करके खोला जाए। बाद इस्लाम में फ़ौरन उतार देते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए, यह मुस्तहब अमल है कि एक एक पेच करके खोला जाए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अमामा शरीफ की बात चली है तो बताइए अमामा की बंदिश कैसी होनी चाहिए, वो लुक्स लाइक कैसा होना चाहिए, बांधना उसे कैसा चाहिए? इमामा की बंदिश गुंबद नुमा होनी चाहिए और इस पर शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी अलैहिर्रहमा वो भी फरमाते हैं कि सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब इमाम बांधते तो गोल पट्टी में बांधते और गुंबद नुमा होता। सुभान अल्लाह। आला हज़रत अलैहिर्रहमत रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि इमामा जो है ये गुंबद नुमा बांधना चाहिए जिस तरह फ़कीर बांधते हैं। सुभान अल्लाह, आला हज़रत भी इसी तरह बांधा करते, इमामा जो है वो गुंबद की मानिंद होना चाहिए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। अब देखें जो इमामा नहीं पहनते वो सोचें कि ये इमामा तो गुंबद खजरा की नस्बत भी तो है और दावत इस्लामी वालों को तो इमामा भी सब्ज़ रंग का है। सुभान अल्लाह। चलें जनाब, सवाल ये है गुजरात वालों से, उम्मु सिबियान किसे कहते हैं? अब तक कोई गलती किसी टीम ने नहीं की है, सात सात सवाल सारे सही जवाब। मुस्सिबियान एक बीमारी है, इसे मिर्गी भी कहा जाता है। ये बच्चों को भी होती है, बड़ों को भी होती है और आला हजरत ने फरमाया सरा बहुत खबीस बला है और इसी को उम्मुस्सिबियान कहते हैं।
इस सवाल के जवाब को क्या पूरा माना जाएगा कि नहीं, ये मजलिस बताएगी। इन्होंने कहा कि बच्चों को होती है और मिर्गी होती है। जी, आपका आधा जवाब है, इसलिए आपको एक नंबर दिया जाएगा। जनाब, बारी है बाबुल मदीना वालों की। बच्चे के कान में अजान देने का बेहतर तरीका क्या है? बच्चे के कान में अजान देने का बेहतरीन तरीका यह है कि उसके सीधे कान में 4 मरतबा अजान और उल्टे कान में 3 मरतबा इकामत कहनी चाहिए। सीधे कान में 4 बार अजान, बाएं कान में 3 बार इकामत दी जाए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। बताइए गुजरात के इस्लामी भाई, नरमी और बुर्दबारी की क्या फजीलत है? नरमी और बुर्दबारी की यह फजीलत है कि क़यामत के रोज़ अल्लाह ताला नरमी करने वाले के हिसाब में भी नरमी फरमाएगा। बिल्कुल, जवाब हो सकता है आपका दुरुस्त हो, लेकिन आपको एक निसाब दिया गया होगा और उसमें एक हदीस इस सवाल के जवाब में थी, वो हदीस आपने सुनानी है। अल्लाह, वक्त आपका ख़त्म हो गया है। बहुत खूबसूरत हदीस है, हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन मुग़फ़ल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह ताला नरमी फरमाने वाला है और नरमी करने वाले को पसंद फरमाता है और उसे वो कुछ अता फरमाता है जो सखावत करने वाले को नहीं देता। यानी नरमी करने वाले को बहुत कुछ मिलता है। ऐ मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, अब नियत कर लें, इंशाल्लाह नर्म हो जाएंगे, बुर्दबार हो जाएंगे। शायर लिखते हैं ना, है फलाहो काम रानी नरमियों आसानी में, हर बना काम बिगड़ जाता है नादानी में। आइए, सवाल है अब हमारे बाबुल मदीना वालों से, गुस्से के वक्त अपने आप को काबू में रखने की क्या फजीलत है? हदीस सुनाइए। गुस्से के वक्त अपने आप को काबू में रखने के बारे में बुखारी शरीफ की हदीस मुबारक है कि पहलवान वो नहीं जो ताकतवर हो और दूसरे को पछाड़ दे। ये हदीस नहीं है। आपको वक्त आपका भी ख़त्म हो गया है। हज़रत सैयदना इब्ने अमर रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम से एक शख्स ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे कौन सी चीज़ ग़ज़ब इलाही से बचा सकती है? प्यारे आका ने इरशाद फरमाया, तुम लोगों पर गुस्सा ना किया करो। गोया अगर गुस्सा ना किया जाए तो अल्लाह के ग़ज़ब से वो बंदा बच सकता है। एक और जगह नबी पाक ने फरमाया, किसी ने पूछा कि या रसूलल्लाह जन्नत में जाने का तरीका बताइए, मेरे आका ने कुछ इस तरह इरशाद फरमाया, ला तग़ज़ब वलकल जन्ना, गुस्सा ना करो, तेरे लिए जन्नत है। तो ऐ मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, आज से गुस्से के खिलाफ जंग जारी रहेगी। नरमी, बुर्दबारी और इखलाक की आदत अपनाइए। गलती हो गई है जनाब, दोनों ने एक साथ ही गलती की है, चलना भी लगता साथ ही है। जी जनाब, अभी बारी आनी है। 10वां सवाल, किन लोगों की दुआ रद्द नहीं होती? गुजरात के इस्लामी भाइयों ने बड़ी दुआएं मांगी होंगी, लेकिन आज बताएं किन लोगों की दुआ रद्द नहीं होती। मुसाफिर की दुआ, मुसीबत ज़दा की दुआ और वालदैन की अपनी औलाद के हक में दुआ, ये रद्द नहीं होती। एक और रिवायत भी आपको, जी वक्त, और रोज़ादार की दुआ जब वो इफ्तार के वक्त अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करता है। रोज़ादार यहाँ तक के इफ्तार करे, मरीज़ यहाँ तक के तंदुरुस्त हो जाए और हाजी यहाँ तक के वापस आ जाए, इनकी दुआ रद्द नहीं की जाती। 3 में से 1 चूँकि आपने दुरुस्त दिया तो आपको एक भी नंबर हम नहीं दे सकेंगे। कोशिश करें, बहुत सारे सवालात के जवाबात और भी हो सकते हैं, लेकिन आपको जो निसाब दिया गया है आप उसी के अंदर से जवाब देंगे तो वो दुरुस्त माना जाएगा। आखिरी सवाल है बाबुल मदीना वालों से, आगे निकलने का मौका है अगर सही जवाब देंगे। खौफ़ खुदा का क्या मतलब है? खौफ़ खुदा का मतलब ये है कि अल्लाह ताला की जानिब से मिलने वाली सज़ाओं और अज़ाबात वगैरह में दिल जो है वो घबरा जाए। जी मैं इसको ठीक कर देता हूँ, कुछ तो आपने दुरुस्त जवाब दिया है कि खौफ खुदा अज़्ज़ वजल का मतलब ये है कि अल्लाह ताला की बेनियाजी, उसकी नाराज़गी और उसकी गिरफ्त और उसकी तरफ से दी जाने वाली सज़ाओं का सोचकर इंसान का दिल घबराहट में मुब्तला हो जाए। अल्लाह मुझे भी खौफ खुदा नसीब फरमाए, आपको भी नसीब फरमाए। नंबर आपको नसीब होता है कि नहीं, ये मजलिस बताएगी। 1 नंबर आपको दिया जा रहा है जनाब। स्कोर बोर्ड की तरफ जाना है, देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। पहला राउंड कम्प्लीट हुआ है, इल्म नूर है का, और अब हम देखेंगे स्कोर बोर्ड की जानिब, स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जी
17 नंबर हैं कराची मक्की के और 15 नंबर हैं गुजरात के इस्लामी भाइयों के। 2 नंबर का फर्क हो गया है लेकिन अभी मुकाबला बहुत आगे बाकी है। चलते हैं दूसरे राउंड की तरफ जिसका नाम है इश्क के बोल। जी पांच पांच अशार पूछे जाएंगे आपसे। शेर का पहला मिसरा भी पूछा जा सकता है जो आपने दूसरा पूरा करना होगा, दूसरा भी पूछा जा सकता है जिसमें पहला आपने पूरा करना होगा। अपने माइक के थोड़ा सा करीब हो जाएंगे, जिनकी चेयर दूर है थोड़ा करीब हो जाएं और थोड़ा सा बुलंद आवाज से बात करेंगे। माइक आप सबके ऑन है, ठीक है ना, आपने ऑन नहीं करने, माइक ऑन है। तो इंशाल्लाह इश्क के बोल जो अशार हैं उसको, उस राउंड को शुरू करते हैं। पहला सवाल करेंगे हमारे गुजरात के इस्लामी भाइयों से, जो कि रंगीन ये दुनिया पे मरा करते हैं। पहला मिसरा आपने सुनाना है, जो कि रंगीन ये दुनिया पे मरा करते हैं। चलो चलो समेट लो, बरस रहा है देख लो, ये नूर इल्म इश्क का। वक्त आपका जा रहा है, अल्लाह बड़े नादान है वो जो जी। शेर तो मुकम्मल नहीं कर सके, चले यहाँ कोई है जो सुनाए। यूसुफ भाई देखें कौन सुना रहे हैं। बिल यकीन ऐसे मुसलमान हैं बेहद नादा, जो कि रंगीन ये दुनिया पे मरा करते जी। बिल यकीन ऐसे मुसलमान हैं बेहद नादा, जो कि रंगीन ये दुनिया पे मरा करते हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। दावत इस्लामी की शादी इदारे मकतबतुल मदीना की बहुत ही खूबसूरत किताब नेकी की दावत इन्हें। सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह। जनाब आपकी बारी है। दूसरा मिसरा, गुम्बदे खजरा के नजारे किया करते हैं। आए हाय वो कौन है भाई। चांद सूरज का मुकद्दर भी तो देखो, अक्सर गुम्बदे खजरा के नजारे किया करते हैं। आपका आपने शेर या तो खुद अभी हाथों हाथ बनाया है लेकिन ये जवाब गलत है। इसके 5 अशआर हैं जिसका दूसरा मिसरा ऐसा ही। अच्छा अब इसको कैसे मैनेज करेंगे जनाब। ये कहते हैं कि इसके 5 अशआर हैं। चले आपके इस जवाब को हम रोक लेते हैं। हाँ आपको 5 याद हैं, चले भाई 5 सुना दें फिर ये आ ही जाएगा फिर। तो चांद सूरज का मुकद्दर भी तो देखो, अक्सर गुम्बदे खजरा के नजारे किया करते हैं। जिल मिलाते हुए तारों की भी किस्मत है खूब, गुम्बदे खजरा के नजारे किया करते हैं। मस्जिद नबी के पुरनूर मीनारे हरदम, गुम्बदे खजरा के नजारे किया करते हैं। झूम कर आते हैं बारिश लिए बादल जब भी, गुम्बदे खजरा के नजारे किया करते हैं। बामुकद्दर है मदीने के कबूतर बेशक, गुम्बदे खजरा के नजारे किया करते हैं। अल्लाह वो दिन लाए आपके बारे में कि आप भी गुम्बदे खजरा के नजारे करें। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। एक की जगह 5 शेर सुना दिए हैं और हमारी मजलिस को भी एक यूं समझिए टास्क मिल गया है कि ऐसे अशार लिखते वक्त थोड़ा हमें एहतियात करनी होगी जो एक से जायद हों। तो सवाल मेरे पास 5 ही मिलेंगे या फिर 2 नंबर तो इनको 2 ही देंगे इंशाल्लाह, लेकिन हो सकता है कि ये हमारे फैजान अबू हुरैरा की तरफ बढ़ रहे हो माशाल्लाह। झिल मिलाते हुए तारों की भी किस्मत है खूब, गुम्बदे खजरा के नजारे किया करते हैं। 2 नंबर हासिल कर लिए हैं। बारी है हमारे गुजरात वालों की, 4 नंबर से पीछे हैं। थोड़ा जोर दिखाइए जनाब, इनायत से अल्लाह की रहमतों का। दूसरा मिसरा पढ़ना है आपने। चलो चलो समेट लो, इनायत से अल्लाह की रहमतों का। शबो रोज दरिया बहाए, हाय हाय हाय, शबो रोज दरिया बहाए मदीना। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जिसे चाहिए दोनों आलम की दौलत, वो कशकोल लेकर आए मदीना, वो कशकोल लेकर के आए मदीना। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। यार ये तो तर्ज में सुना दे यार, जिसे चाहिए दोनों आलम की दौलत, वो कशकोल लेकर के आए मदीना। जिसे चाहिए दोनों आलम की दौलत, वो कशकोल लेकर के आए मदीना, वो कशकोल लेकर के आए मदीना। तो शेर है और कमाल का शेर है। वाकई दोनों आलम की अगर दौलत चाहिए तो भिखारी बनकर नबी पाक के रोजे पर हाजिर हो जाए। क्या बात है मदीने की। बहुत ही खूबसूरत कलाम, बहुत ही खूबसूरत शेर है। और सवाल आपके लिए यह है, वही नूर हक, वही जिल्ले रब, है उन्हीं से सब, है उन्हीं का सब। नहीं उनके मिल्क में आसमां के जमीन नहीं के जमा नहीं उनकी मिल्क में आसमां के जमीन नहीं के जमा नहीं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। है उन्हीं के नूर से सब अयां, है उन्हीं के जलवे में सब निहां। देख लो
बने सुबह ताबिश मेहर में रहे पेश मेहर ये जहां नहीं, बने सुबह ताबिश मेहर से रहे पेश मेहर ये जहां नहीं। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। तलखियों में खुश रहूं और लज्जतों से बेनियाज। चलो समेट लो बरस रहा है देख लो। 9 सेकंड रह गए। 5 सेकंड रह गए, जल्दी कीजिए। अल्लाह, तलखियों में खुश रहूं और लज्जतों से बेनियाज, काश काबू में रहे ये मेरा नफ्से बद लगाम। या इलाही मुझको दीवाना मदीने का बना। या इलाही मुझको दीवाना मदीने का बना, काश हो जिक्रे मदीना मेरे लब पे सुबह, काश हो जिक्रे मदीना मेरे लब पर सुबह शाम। जवाब दुरुस्त दे दिया है। मेरी तकदीर बुरी हो तो भली कर दे के है, महवो इस बात के दफ्तर पे करोड़ा तेरा है, महवो इस बात के दफ्तर पे करोड़ा तेरा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। खारो बीमार हो खतावार हो गुनाहगार हूं मैं, राफ़िओ नाफ़िओ शाफ़े लकब आका तेरा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। क्या बात है मदीने की। बहुत खूबसूरत अशार। इससे पहले के स्कोर बोर्ड देखें, कुछ अशार आपसे भी तो सुनने। कौन कौन सुनाएंगे? सुभान अल्लाह, मुफ्ती कासिम साहब के साथ पिछले दिनों बड़ा मुबारक सफर नसीब हुआ, उन्होंने मशवरा दिया था और आज उसी को अपने सिलसिले में शामिल करते हैं। कोई ऐसा शेर सुनाइए जिसमें नबी पाक अलैहिस्सलाम के किसी मौजज़े का तस्करा हो। आला हजरत का वो शेर होना चाहिए, प्यारे आका के किसी मौजज़े का तस्करा। जनाब कौन सुनाएंगे? चले जनाब, नबी पाक के किसी मौजज़े का तस्करा। इशारे से चांद को चीर दिया, छुपे हुए रुख को फेर दिया, छुपे हुए खुर को फेर दिया, गए हुए दिन असर किया, ये ताबतवा तुम्हारे। आपका नाम क्या है? मोहम्मद आदिल अत्तारी। कहाँ से आए हैं? जामतुल मदीना फैजान बगदाद। ऐसे रहते कहाँ? कराची के हैं जी, कोरंगी। अच्छा, कोरंगी के हैं। बहुत खूबसूरत शेर। आला हजरत के शेर में एक नहीं दो मौजूदात का तस्करा है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। गिलाफे काबा के मुकद्दस धागे। अरे वाह वाह वाह। इशारे से चांद चीर दिया, इशारे से चांद चीर दिया, छुपे हुए खुर को फेर दिया, गए हुए दिल को असर किया, ये ताबो तवा तुम्हारे लिए, गए हुए दिल को असर किया, ये ताबो तवा तुम्हारे लिए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब चलेंगे स्कोर बोर्ड की जानिब और देखेंगे हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जी बोर्ड ये बता रहा है जनाब कि 27 नंबर हो गए हैं बाबुल मदीना कराची के, 21 नंबर है गुजरात के। अब 6 नंबर का फर्क हो गया है। गुजरात वालों को अब जरा जोश भी दिखाना होगा और होश भी दिखाना होगा, अभी भी मुकाबला बहुत बाकी है। एक नया सेगमेंट शामिल किया है मदनी चैनल के नाजरीन। पिछले दिनों आपकी दावत इस्लामी ने, दावत इस्लामी की आईटी मजलिस ने एक शानदार तोहफा हमें दिया और उसका नाम है जैनी आजमाइश की एप्लीकेशन। बहुत सारे मदनी चैनल के नाजरीन ये कहा करते थे कि जैनी आजमाइश चला जाता है तो हम अफसुरदा हो जाते हैं, तो अब जैनी आजमाइश आपके साथ है। जी हाँ, अगर अभी तक आपने एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं की है तो ऐप स्टोर पे भी मौजूद है, जो iOS डिवाइसेज हैं उनके लिए भी और जो एंड्रॉयड डिवाइस कहा जाता है उसके लिए भी प्ले स्टोर पे ये एप्लीकेशन मौजूद है। और आइए सेगमेंट को शुरू करते हैं जिसका नाम है जैनी आजमाइश एप्लीकेशन। जी
जी ये बहुत खूबसूरत तोहफा है, ये समझिए दावत इस्लामी का। तकरीबन मोबाइल स्मार्टफोन सभी के पास होते हैं, ये एप्लीकेशन घर में बैठकर भी आप अपने घर में ज़हनी आजमाइश कर सकते हैं। तो यूँ समझिए कि इस एप्लीकेशन की प्रमोशन भी है, आप सीख भी सकें इस एप्लीकेशन में क्या है, और इसको हमने अपने मुकाबले का हिस्सा बनाया है। हम स्टार्ट करते हैं इस सेगमेंट को, और ये कुरानी मालूमात हम गुजरात के इस्लामी भाइयों से इंशाल्लाह सवालात होंगे, और उसके बाद इल्म नूर है के सवालात आपसे होंगे, ठीक है। और 25-25 सेकंड हर सवाल के जवाब को देने के लिए होंगे, लेकिन याद रहे कि इसमें चार ऑप्शन हैं। मैं आपको ये आईपैड दे दूंगा, आपने आपस में मशवरा करके इसका जवाब देना है। पहला सवाल स्क्रीन पर, मदनी चैनल के नाजरीन भी हर सवाल को देखेंगे, और पहला सवाल मैं ऑन कर देता हूँ। जी जनाब, पहला सवाल है, दुनिया में सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब कौन सी है? आप देखेंगे ये चारों ऑप्शन इसमें आते रहेंगे और आप इसमें जवाब देते रहेंगे। सेकेंड्स आपके शुरू हो गए हैं। हम देखते हैं कि स्क्रीन पर इन्होंने कुरान पाक, जनाब अगला, हिजरत से पहले कुरान नाजिल हुआ उसके उस दौर को क्या कहते हैं? चार ऑप्शंस हैं, मक्की दौर। चलें जनाब, ये जवाब भी दुरुस्त हो गया है। जी चलें, आप जवाब देते जाइए। ग़ज़वा अहद, तस्किरा किस सूरत में है? मशवरा हो रहा है, जल्दी कीजिए, सेकंड्स गुजर रहे हैं, 8 सेकंड रह गए हैं। जवाब आपका गलत हो गया, अगले सवाल की तरफ जा रहे हैं। गारे हिरा में जिब्राइल अमीन, चलें चले, चौथा भी हो गया। नहल के क्या माना है? दूध, जिन, खजूर या शहद की मक्खी? जनाब जवाब दुरुस्त दे दिया है। वो पहाड़ जहाँ हजरत मूसा से हम कलाम हुए थे उसका नाम क्या है? हजरत मूसा अल्लाह तबारक ताला से, कोहे तूर। जी कुरान मजीद में कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह मुकम्मल तौर पर कितनी बार आया? आपने लिखा एक बार भी नहीं आया। जवाब दुरुस्त हो गया। कुरान मजीद में नमाज से मुत्तसिल अरकान इस्लाम में से किस रुकन का कसरत के साथ जिक्र है? आपने कहा ज़कात। जवाब ये भी दुरुस्त हो गया है। वो कौन सी मस्जिद है जिसमें एक मेहराब का रुख बैतुल मुकद्दस और दूसरी का रुख काबतुल्लाह की तरफ है? मस्जिद किबलतैन। जवाब यह भी दुरुस्त दे दिया है। कुरान पाक में मस्जिदुल हराम के नाम से किस मुकद्दस इमारत का पुकारा गया? मस्जिदुल हराम को, खाना काबा। जी जनाब 10 जवाब दिए हैं, देखना यह है कि शायद एक गलती की है। आप मदनी चैनल के नाज़रीन हमारे साथ आप भी शामिल हो सकते हैं अपने घर में यह एप्लीकेशन ऑन करके। जी ये 9, हर सवाल पर एक नंबर था तो 9 सही जवाब दिए तो 9 नंबर इन्होंने हासिल कर लिए। जोर से कहेंगे एक साथ 9 नंबर। गुजरात वालों को जरूरत भी बड़ी थी नंबर हासिल करने की। पहला राउंड इनका भी शुरू हो रहा है। इल्म नूर है ज़हनी आप आजमाइश एप्लीकेशन में। सवाल मैं पढ़ लेता हूं, बानी इस्लाम कौन है? और चार ऑप्शंस हैं, आगे बढ़ते जाएंगे और हम स्क्रीन पर आपकी कारकर्दगी देखते जाएंगे। चले जनाब, आप बहुत तेजी से जवाब दे रहे हैं। जनाब पानी कितने सांस से? 3। जवाब दुरुस्त है, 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 आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है, आपका जवाब, कांग्रेचुलेशन, माशाल्लाह। जनाब 10 के 10 सही जवाब दे दिए हैं, 10 नंबर हासिल कर लिए। जी मदनी चैनल के नाज़रीन, कैसी लगी आपको ज़हनी आजमाइश की एप्लीकेशन? अपने घर में आप ये सारे राउंड्स घर बैठे आगे बढ़ सकते हैं, बच्चों को दिखाएं। लोग कंप्यूटर की बहुत सारी गेम्स खेलते हैं, क्यों ना इस एप्लीकेशन से इल्म हासिल किया जाए और बरकतें लूटी जाएं। चलेंगे स्कोर बोर्ड की तरफ और देखेंगे हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जी सैंतीस नंबर हैं बाबुल मदीना कराची के, और 30 नंबर हैं गुजरात के। इससे पहले कि हम अपने बहुत खूबसूरत सेगमेंट की तरफ, अमीर अहले सुन्नत ने एक शानदार हमें तहरीक दी है, एक जहन दिया है, और वो है फैजाने मिसवाक। फैजाने मिसवाक, मिसवाक जारी रहेगा, फैजाने मिसवाक जारी रहेगा, फैजाने मिसवाक जारी।
सारी रहेगा, जारी रहेगा सारी रहेगा। अब मीठे मीठे स्लैम भाइयों, हो सकता है बहुत सारे मदनी चैनल के नाजरीन सोचें ये सबने हाथ में मिसवाक क्यों उठा लिया, उठा के रखें हैं, मेरे आका की सुन्नत है और हमें नबी पाक की हर सुन्नत से प्यार है और इंशाल्लाह अपना बेड़ा जी। ये मिसवाक मेरे आका को बहुत पसंद, नबी पाक रोज़ाना मिसवाक फरमाते और मुफ्ती अहमद अली आज़मी तो बड़ी प्यारी फजीलत बताते हैं कि मिसवाक के आदि को मरते वक्त कलमा नसीब होगा, तो फिर क्यों ना हम इसकी बरकतें लूटें और इसके बेशुमार फजाइल है, सुभान अल्लाह। तो फैज़ान मिसवाक इंशाअल्लाह इसकी बरकतें तो लूटनी है। मिसवाक करके दो रकातें पढ़ना बगैर मिसवाक की 70 रकातों से अफजल है। अब कोई आपको कहे कि मिसवाक करके दो रकत पढ़ोगे तो 70 रुपए मिलेंगे, हैं, तो बंदा कहे यार हर दो रकत से पहले मिसवाक कर लूंगा, 70 रकतों से अफजल है, तो फिर क्यों ना मिसवाक को। और फिर दावत इस्लामी वालों का प्यार देखें कि प्यारे आका की सुन्नत को सीने से लगा के रखते हैं, तो इंशाअल्लाह फैजाने मिसवाक जारी रहेगा। तो इस मजीद शौक को बढ़ाने के लिए हमने इसके सिलसिले में हमारे अल्हम्दुलिल्लाह सिलसिले में ये सेगमेंट शामिल किया है। शुरू करते हैं हमारा सिलसिला फैजाने मिसवाक। अब सवाल है हमारे गुजरात के इस्लामी भाइयों से, वो कौन सा वक्त है जब रोजे की हालत में मिसवाक करना मकरूह है? रोजे की हालत में किसी वक्त भी मिसवाक करना मकरूह नहीं है, रोजे की हालत में किसी वक्त भी मिसवाक की जा सकती है। मिसवाक खुश्क हो या तर, अगरचे पानी से तर की हो, जवाल से पहले करें या बाद में, किसी वक्त भी मकरूह नहीं है, बल्कि रोजे की हालत में भी सुन्नत मिसवाक करना सुन्नत है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जनाब बारी है बाबुल मदीना वालों की, वो कौन सी तीन चीजें हैं जो हाफजा तेज करती हैं और बलगम को दूर करती हैं? कुरान पाक की तिलावत, मिसवाक और रोजा। रोजा, कुरान पाक की तिलावत और मिसवाक, ये तीन चीजें हाफजा तेज करती हैं, बलगम दूर करती हैं और ये मौला अली का फरमान है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। गुजरात वालों की बारी है, बताइए कि अमेरिका की एक मशहूर कंपनी की तहकीकात के मुताबिक मिसवाक के क्या फवायद हैं? बड़ी बड़ी कंपनीज, बड़ी बड़े इदारे भी मिसवाक की बरकतों के कायल। जी, अमेरिका की कंपनी ने यह तहकीक की है कि मिसवाक में बैक्टीरिया को, नुकसानदेह बैक्टीरिया को ख़त्म करने की सलाहियत दूसरे तरीकों की निस्बत 20% ज़्यादा। जी, दीगर तरीकों से 20% ज़्यादा बुरे बैक्टीरिया को ख़त्म करने की सलाहियत मिसवाक में मौजूद है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब जनाब बारी है बाबुल मदीना वालों की, दांतों के पीलापन दूर करने का क्या नुस्खा है? हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि खाना खाने के बाद मिसवाक करने से दांतों का पीलापन दूर होता है। जी जनाब, खाने के बाद मिसवाक करने से दांतों का पीलापन दूर होता है। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। पैथोलॉजिस्ट के तजुर्बे और तहकीक से मिसवाक से क्या बात साबित होती है? इससे ये बात साबित होती है कि अगर मिसवाक सही तरीके से की जाए तो इससे मुंह और दांत जो है वो साफ होते हैं और मुसकड़ों को सेहत हासिल होती है। नहीं जनाब, जो पैथोलॉजिस्ट के तजुर्बे और तहकीक से बात ये साबित होती है कि दायमी नज़ले के लिए मिसवाक बेहतरीन इलाज है। गलती हो गई है। बताइए औरतों के लिए मिसवाक करने के बारे में क्या हुक्म है? औरतों के लिए मिसवाक करना हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की सुन्नत है, लेकिन अगर वो ना करे तो उनके लिए कोई हर्ज नहीं। मलफूजात आला हज़रत में है, औरतों के लिए मिसवाक करना बीबी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की सुन्नत है, लेकिन अगर वो ना करें तो हर्ज भी नहीं है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। बाबुल मदीना कराची के इस्लामी भाई, तेजी से आगे बढ़ते हुए चलेंगे एक बार फिर हम स्कोर बोर्ड की जानिब। जी सल्लू अल हबीब। चलो समेट लो, स्कोर बोर्ड बता रहा है कि फासला कुछ और बढ़ गया है। 34 नंबर हैं गुजरात और 43 नंबर हैं बाबुल मदीना कराची के, लेकिन अभी दो सेगमेंट बाकी हैं। इससे पहले कि हम सफ़र है मगर अकेले और समझाइए मगर इशारे की तरफ जाएं, वक्त हुआ है कुछ मदनी चैनल के नाजरीन की कॉल लेने का।
और एक कलाम सुनने का। दोनों टीम से गुजारिश है आगे तशरीफ ले आएं। इंशाल्लाह नातख्वां इस्लाम भाई हमें प्यारी सी नात भी सुनाएंगे। और आज तो हाँ ज़ैनी आजमाइश में रोज़ाना फ़िक्र मदीना भी तो करेंगे ना, तैयार हैं इंशाल्लाह? तो आज फ़िक्र मदीना, आज से रोज़ाना फ़िक्र मदीना करेंगे इंशाल्लाह। जनाब आ जाएंगे इंशाल्लाह। पहले हमें दो तीन कॉल्स अभी दे दीजिए, फिर कलाम के बाद भी सुना, बहुत सारी कॉल जमा हो गई। अच्छा एक और बात भी करनी थी मुझे अपने नाज़रीन से कि आप हमें अच्छे अच्छे मशवरे दीजिए। अगर आपका कोई मशवरा हमारे ज़हनी आजमाइश सिलसिले का सेगमेंट बन गया, हमारे सिलसिले में कोई इजाफे का बाइस बन गया, तो आपको इस मशवरा देने की यूँ समझिए कि खुशी में आपके घर तक इंशाल्लाह प्यारे प्यारे तबरुकात भिजवाए जाएंगे। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद अब्दुल कादिर अत्तारी है, मैं बाब अल मदीना कराची से अर्ज कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह अज़्ज़ा वजल के फजल करम से ज़हनी आजमाइश सीजन 8 हमारे दरमियान है। इस सिलसिले का मेरी छोटी बहन को भी बड़ी शिद्दत से इंतजार था और वो एक एक मिनट में ज़हनी आजमाइश कर रही थी और बार बार यही बोल रही थी कि कब 10 बजेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल अब ज़हनी आजमाइश सीजन 8 हमारे दरमियान है। बहुत शुक्रिया आपका, आपकी नेक तमन्नाओं का। जी अगली कॉल दीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद उस्मान अतारी अब्दुल हबीब भाई आजमाइश माशा मदीना मदीना है इंतजार है बिल आखिर इंतजार की घड़ियाँ खत्म हुई है सिलसिला ज़हनी आजमाइश सीजन 8 से साढ़े दरमियान जलवागारे अल्लाह चैनल को तरक्की फरमा दे। हम साढ़े सारे घर वाले आज तो दुआ मफरत फरमा दे। वो थोड़ी बड़ी मेहरबानी तुसी सानू कॉल कीती, इससे ज़्यादा मैं समझ नहीं पाया। आपने बहुत मेरा ख्याल सराइकी विच गल की थी है। बहरहाल आपकी दुआओं का बहुत शुक्रिया। जी अगली कॉल दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मरकज़ अलौलिया से इरशादत तारीस कर रहा हूँ। माशा अल्लाह अज़्ज़ा वजल, अल्लाह तबारक व ताला हमारे मदनी चैनल के हर हर सिलसिले को बरकत अता फरमाए और मदनी चैनल के हर हर सिलसिले में जो सिलसिले करते हैं अल्लाह तबारक व ताला उन पर अपनी खास रहमतों का नजर फरमाए। सिलसिला ज़हनी आजमाइश के लिए इतना इंतजार था कि मेरा बेटा मोहम्मद फैजान रजा आज इसका एक एक मिनट इंतजार करता रहा। कहने लगा कि अब 19 मिनट हो गए, अब 18 मिनट रह गए, अब 26 मिनट रह गए, इस तरह मतलब एक एक मिनट जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा था तो इंतजार कर रहा था। अल्लाह तबारक व ताला हमारे सिलसिले को नजरे बस से भी बचाए, हासिलीन की हसन से बचाए, अल्लाह इनकी अपनी खास रहमतों का नजूल फरमाए, इसको दिन 25वीं रात 26वीं तरह किया था फरमाए। आमीन आमीन। बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। एक और कॉल ले लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद हसन रजा अत्तारी है, मैं सरदाराबाद फैसलाबाद से अर्ज कर रहा हूँ। सिलसिला ज़हनी आजमाइश सीजन 8 बहुत बहुत अच्छा है। अल्लाह अज़्ज़ा वजल अब्दुल हबीब भाई को शादो आबाद रखे। ज़हनी आजमाइश सीजन 8 का बहुत दिनों से इंतजार था, आज हमारा इंतजार खत्म हुआ और ज़हनी आजमाइश देखने को हमें मिल रहा है। अल्लाह अज़्ज़ा वजल ज़हनी आजमाइश की पूरी टीम को मदीना मुनव्वरा की सआदत नसीब फरमाए। अब्दुल हबीब भाई आपको ज़हनी आजमाइश सीजन 8 लाने पर बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। जी माशाल्लाह बहुत शुक्रिया। फिक्र मदीना इंशाल्लाह शुरू करते हैं और आज से नियत कर ले कुछ फिक्र मदीना, ये हमारे रसाइल भी तकसीम कर देना इंशाल्लाह, कुछ हमें भी दे दें यहाँ पर। आज से सब अच्छी अच्छी नियतें कर लें, जिनके पास हैं वो ठीक हैं, बाकी नियत करें कि अब रोज़ाना इंशाल्लाह फिक्र मदीना करेंगे इंशाल्लाह। चले माशाल्लाह जज़ाकअल्लाहु खैरा। सब जिनको चाहिए यहाँ पर देते हैं, बाकी इंशाल्लाह वहाँ भी तकसीम हो रहे हैं। देख लें मदनी चल के नादरीन हमारे सिलसिले ज़हनी आजमाइश में रिसाला 72 मदनी इनामात का, जो खूबसूरत मदनी इनामात का रिसाला है वो तकसीम हो रहा है। सब नियत कर लें कि इंशाल्लाह रोज़ाना फ़िक्र मदीना करेंगे। चलें इंशाल्लाह हमारे यूसुफ भाई इंशाल्लाह में फ़िक्र मदीना कराएंगे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आइए मदनी इनाम नंबर 15 पर अमल करते हुए फ़िक्र मदीना करते हैं। अच्छी अच्छी नियतें करने वाला मदनी इनाम, पांचों नमाजें मस्जिद की पहली सफ़ में अदा करने वाला मदनी इनाम, आयतुल कुर्सी सूरह इखलास तस्बीह फातिमा पढ़ने वाला मदनी इनाम, अजान और इकामत का जवाब देने वाला मदनी इनाम, शजरे के कुछ ना कुछ औरात पढ़ने वाला मदनी इनाम, मुसलमानों को सलाम करने वाला मदनी इनाम, आप जनाब से गुफ्तगू करने वाला मदनी इनाम,
हर जायज काम पर इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल कहने वाला मदनी इनाम, सलाम और छींकने का जवाब देने वाला मदनी इनाम, दावत इस्लामी की इस्तलाहात अदा करने वाला मदनी इनाम, सुन्नत के मुताबिक मिट्टी के बर्तन में खाने वाला मदनी इनाम, फैज़ान सुन्नत से दो दर्स देने सुनने वाला मदनी इनाम, मदरसतुल मदीना बालिगान पढ़ने पढ़ाने वाला मदनी इनाम, मकतबतुल मदीना की मतबूआत के चार सफहात पढ़ सुन लेने वाला मदनी इनाम, कम अज़ कम 12 मिनट फ़िक्र मदीना करने वाला मदनी इनाम, सलातुत तौबा पढ़ने वाला मदनी इनाम, सोते वक्त चटाई का इस्तेमाल करने वाला मदनी इनाम, सुन्नत कबलिया और फ़र्ज़ों के बाद नवाफिल अदा करने वाला मदनी इनाम, तहज्जुद इशरा को चाश्त अदा करने वाला मदनी इनाम, तहय्यतुल वुज़ू तहय्यतुल मस्जिद अदा करने वाला मदनी इनाम, कंजुल ईमान शरीफ से कम अज़ कम 3 आयत माह तर्जमा और तफसीर तिलावत करने वाला मदनी इनाम, इनफरादी कोशिश करने वाला मदनी इनाम, मदनी कामों को 2 घंटे देने वाला मदनी इनाम, मदनी मरकज़ और निगरानों की इताअत करने वाला मदनी इनाम, दूसरों से चीज़ें मांगकर इस्तेमाल से बचने वाला मदनी इनाम, तंजीमी तरीके से इस्लाह कर की सूरत में नरमी से समझाने वाला मदनी इनाम, पर्दे में पर्दा करने वाला मदनी इनाम, गुस्सा आ जाने पर दरगुजर से काम लेने वाला मदनी इनाम, फजूल सवाला से बचने और बचाने वाला मदनी इनाम, शराई पर्दा करने वाला मदनी इनाम, फिल्में ड्रामे गाने बाजों से बचने वाला मदनी इनाम, मदनी फूलों के मुताबिक घर में मदनी माहौल बनाने वाला मदनी इनाम, तोहमत गाली गलौज से बचने वाला मदनी इनाम, गुफ्तगू इत्मीनान से करने वाला मदनी इनाम, सदाए मदीना लगाने वाला मदनी इनाम, आँखों का कुफले मदीना लगाते हुए अक्सर निगाहें नीचे रखने वाला मदनी इनाम, घरों के अंदर झांकने से बचने वाला मदनी इनाम, झूठ गीबत चुगली वगैरह से बचने वाला मदनी इनाम, दिन का अक्सर हिस्सा बावजू रहने वाला मदनी इनाम, अक्सर निगाहें नीची रखकर गुफ्तगू करने वाला मदनी इनाम, कर्ज होने की सूरत में कर्ज की अदायगी में ताखिर से बचने वाला मदनी इनाम, मुसलमानों के ऐब की पर्दापोशी करने वाला मदनी इनाम, सबके साथ यकसा ताल्लुकात रखने वाला मदनी इनाम, नमाज और दुआ के दौरान खुशू व खुजू पैदा करने वाला मदनी इनाम, झूठी आजजी और निफाक से बचने वाला मदनी इनाम, जबान का कुफले मदीने लगाते हुए इशारों से गुफ्तगू करने वाला मदनी इनाम, कैसेट इजतिमा मदनी मुजाकरा या मदनी चैनल कम अज़ कम 1 घंटा 12 मिनट देखने वाला मदनी इनाम, मजाक मस्करी से बचने की कोशिश करने वाला मदनी इनाम, ज़रूरी गुफ्तगू कम से कम अल्फाज में निपटाने वाला मदनी इनाम, मदनी हुलिया सजाने वाला मदनी इनाम। माशाल्लाह, ये कुफले मदीना कारकर्दगी भी चेक कर लेते हैं। लिख कर गुफ्तगू कम अज़ कम 12 मरतबा, इशारे से गुफ्तगू कम अज़ कम 12 मरतबा, निगाहें गाड़े बगैर गुफ्तगू कम अज़ कम 12 मरतबा, कुफले मदीना का ऐनक का इस्तेमाल कमो बेश 12 मिनट। इंशाअल्लाह नियत करते हैं कि आज जो मदनी इनामात रह गए, नहीं अमल हुआ, इंशाअल्लाह अब रोज़ाना जब फ़िक्र मदीना करेंगे तो इसमें बढ़ोतरी करने की, इजाफा करने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। सल्लु अलल हबीब तआला अला मुहम्मद। बहुत खूबसूरत कलाम, मदीने पाक की हाज़िरी की तमन्ना किसको नहीं होती। आइए आका से अर्ज़ करते हैं, हमारे सिलसिले में हमने देखा है कि अल्हम्दुलिल्लाह इस सिलसिले की बरकत से कईयों को हाज़िरी मदीना का शरफ मिलता है, तो इब्तिदा ही उस कलाम से करते हैं जिसमें इल्तिजाए हाज़िरी मदीना है। सरों को झुका कर तसव्वुर मदीना में डूब कर, क्या मालूम आज ही से किसी का बुलावा आ जाए, क्या बात है मदीने की। जी किस्मत मेरी चमकाइए, चमकाइए आका, किस्मत मेरी चमकाइए, चमकाइए किस्मत मेरी चमकाइए, चमकाइए आका, किस्मत मेरी चमकाइए, चमकाइए आका, किस्मत भी दरे पाक
मुझको भी दरे पाक पे बुलवा, ये आका का मुझको भी दरे पाक पे बुलवा। मुझे सरकार मदीना दे दो, ले चले मुझको जो तैबा वो सफीना दे दो, किस्मत मेरी चमकाइए चमकाइए आका मुझको मुझको भी दरे पाक पे बुलवा, ये आका का मुझको भी दरे पाक पे बुलवा। बदतर और वहां जाके मरना है जीने से बेहतर, और इस कल्ब बुजतर की है यही हाजत, वो सुल्तान तैबा तुम्हारी गली है या रसूल अल्लाह, टूट जाए कहीं काश तैबा में मेरे मागे मुबी, दफन होने को मिल जाए दो गज जमीन, तुम पे हर दम करोड़ों दुरूद ओ सलाम मुझको मुझको दरे पाक पे बुलवा, ये आका मुझको भी दरे पाक पे बुलवा, ये आका। सीने में हो से दिल में मदीना, सीने में वो काबा तो बसे दिल में मदीना, आँखों में मेरी आप समा जा, ये आँखों में मेरी आप समा जा, ये आँखों बेचैन हूँ बेताब हूँ दीदार की खातिर, बेचैन हूँ बेताब हूँ दीदार की खातिर, लिल्ला लिल्ला मेरे ख्वाब में आ जा, ये आका पहरे दीदार मुश्ताक है हर नजर, दोनों आलम के सरकार आ जाइए, चांदनी रात है और पिछला पहर, दोनों आलम के सरकार आ
महकाइए, मेरे गुलशन को एक बार महकाइए, अपने जलवों की बारिश में नहलाइए, दीदाए शोक को कीजिए बराबर, दोनों आलम के सरकार आ जाइए, आखिरी वक्त है तेरे बीमार का, बुझ न जाए कहीं ये चरागे सागर, दोनों आलम के सरकार आ जाइए, बड़ा चाय हसरत बड़ी बड़ी हसरत है, जियारत दी किथे वेखण तो पहला मर ना जावा, या रसूल अल्लाह बेचैन हूं बेताब हूं दीदार की खातिर, हसरतां ने बनियां आ मैं डोला करा बैठी जारी, मैं मुकदी मुकामा तुझ ते मैं हारी, हकीमा तबीबा ते बस दी ये गल नहीं, मेरे मर्ज दा होर कोई भी गल नहीं, तू आके विखा जा ए सूरत मुकामा तुझ ते ओ मैं हारी, ना हम मेरे ख्वाब में आ जा, ये आका का लिल्ला हम मेरे ख्वाब में आ जा, उन्हें न देखा तो किस काम की हैं ये आंखें, उन्हें न देखा तो किस काम की हैं ये आंखें, कि देखने की है सारी बहार आंखों में, कुछ कुछ ऐसा कर दे मेरे किर्दगार आंखों में, कुछ ऐसा कर दे मेरे किर्दगार आंखों में, हमेशा नक्श रहे रूए यार आंखों में। नबी पाक की एकाश, प्यारे अल्लाह अज़्ज़ा वजल की तरफ से हमें सच्ची मोहब्बत नसीब हो जाए और नबी पाक के दीदार की सआदत भी नसीब हो। अमीर अहले सुन्नत लिखते हैं ना, तेरी जब के दीद होगी, जब ही मेरी ईद होगी, मेरे ख्वाब में तुम आना। मदनी मदीने वाले, इंशाल्लाह मदनी चैनल देखते रहेंगे तो दीदे मदीना और दीदे सरवर
कि आग दिल में भड़कती रहेगी। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे निगरान हाजी अमीन अत्तारी हमारे साथ कॉल पर हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माशाल्लाह अब्दुल रबी भाई, बहुत बहुत मुबारक आपको, आपकी मजलिस को, मदनी चैनल के नाजरीन को। माशाल्लाह इतना शानदार सिलसिला जो है वो जिसका इंतजार था और जिसके बारे में मतलब मुख्तलिफ आरजुएं थी, तमन्नाएं थी, माशाल्लाह ये सिलसिला हमारा बिलाखिर शुरू हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह आज बाबुल मदीना कराची और गुजरात के इस्लामी भाई हैं। बाबुल मदीना यकीनन आप हमारे निगरान भी हैं, अभी तो कई नंबरों से बाबुल मदीना आगे हैं, लेकिन अभी दो सेगमेंट बाकी हैं, हो सकता है गुजरात वाले भी आगे बढ़ जाएं। अरे दावत इस्लामी वाले हमारे अपने ही हैं, सुभान अल्लाह, कहीं भी हो जो भी जीते इंशाल्लाह खैर ही खैर है, हमारे ही हमारे माशाल्लाह। अब देखिए कौन सी टीम आगे जाती है। बहुत शुक्रिया, जजाकअल्लाह खैर। हम सब इस्लामी भाई अब इंशाल्लाह सिलसिले की तरफ चलेंगे, दोनों टीम अपनी अपनी जगह पर आ जाएं और देखते हैं कि कौन सी टीम जो है अब आगे जाती है। माशाल्लाह माशाल्लाह, सल्लु अलल हबीब الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم। जी अब अगला सेगमेंट है मदनी चैनल के नाजरीन, समझाइए मगर इशारों से। आपकी तरफ से जो इस्लाम भाई आएंगे वो यहां आ जाए हमारे पास, चलें इसमें से। अच्छा ठीक है बेटा, एक पर्ची निकालें आप, शाबाश, एक पर्ची निकालेंगे, बिल्कुल ठीक है, ये मुझे दे दें। आप यहाँ आएंगे, यहाँ आएंगे, बल्कि आप यहाँ आ जाए, अरे आप तो जाएंगे, आप आ जाइए यहाँ पर। आपका वक्त शुरू होता है अब। जी आप इशारा करेंगे, वक्त शुरू हो गया आपका। सेकंड्स आपके खत्म हो गए हैं। जी खौफे खुदा, ये कह रहे हैं खौफे खुदा नहीं जनाब, हलक करवाना। हलक करवाना कहते हैं जिसको टिंड करवाना कहें, हम उम्रे के अहराम उतारने के लिए हलक करवाना। शायद आप इसको समझ ही नहीं सके इसलिए आप इशारा भी नहीं कर सके। आप अपनी जगह बैठेंगे, अब यहाँ से इस्लामी भाई आएंगे। जी आप यहाँ आएंगे, मदनी मुन्ने आएंगे, आप थोड़ा सा यहाँ आ जाएंगे। मिसवाक की दुआ, जवाब दुरुस्त दे दिया है। जी जनाब एक और मदनी मुन्ने आइए जनाब, आप में से अब कौन आएंगे इशारा करने के लिए। जी आप कोई भी आ सकते हैं, आ जाए, थोड़ा आना मुश्किल ना हो जाए। आई माशाल्लाह यहाँ पर आ जाए, इसमें से कोई पर्ची निकाले, ये निकालेंगे, इनको निकाल लेंगे। ठीक है बेटा आप जाइए, ठीक है वक्त शुरू होता है अब। अल्लाह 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 अल्लाह, वक्त खत्म हो गया है। जी कुछ समझे आप, हजरे अस्वद को बोसा देना, हजरे अस्वद को बोसा देना, इस्तलाम करना। चले आपका जवाब हम दुरुस्त मान लेते हैं, जवाब दुरुस्त है। चले आपकी बारी है, आइए। थोड़ा सा हमारे गुजरात के इस्लामी भाई के लिए मुश्किल हो रहा है। जी आप इधर आएंगे, मुश्किल इशारे हैं इस बार, चले जनाब। अब इसका मतलब ही नहीं पता होगा तो इशारा कैसे करेंगे। एहराम एहराम एहराम, वक्त खत्म हो गया है जनाब। इज्तिबा,
जो रमल नहीं है, इस्तेबा कहते हैं। जब तवाफ करेंगे तो सीधा कांधा खुला रखेंगे, इसको इस्तेबा कहा जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि ज़हरी आजमाइश में शिरकत करने वालों को शरई इस्तलाहात भी याद रखनी होंगी। कोई शरई इस्तलाह पूछी जा सकती है। आ जाइए जनाब, अब तीसरे इस्लामी भाई भी कुछ कोशिश कर लें। अब ये लीजिए, एक पर्ची निकालिए। इस्तलाम, इस्तेबा, जनाब हलक, उम्रे की बातें भाई। आज तो आपका वक्त शुरू होता है, अब यहाँ आ जाए जी। चले कुछ तो कहें। वक्त आपका खत्म हो गया है। रूहानी इलाज, गलती हो गई है जनाब। इशारा कर सकते हैं, जबान से कुछ नहीं कह सकते। आखिरी इस्लाम में आएंगे आप, तशरीफ ले जाएं। आखिरी इशारा है जनाब। वक्त शुरू होता है अब। इस्तिखारा, इस्तिखारा जवाब दुरुस्त दे दिया है। चले जनाब, आखिरकार बाबुल मदीना वालों ने इशारों का जवाब दुरुस्त दे दिया है। फिर हम चलेंगे स्कोर बोर्ड की तरफ और देखेंगे मुकाबला कहां जा रहा है। जी 47 नंबर हो गए कराची मक्की के, 36 नंबर हैं गुजरात के। 11 नंबर का फर्क है। और अब ये जो सेगमेंट है इसमें इनके पास 12 नंबर हैं। अगर सारे के सारे सही जवाब दें गुजरात वाले और सारे ही जवाब गलत दें बाबुल मदीना वाले, तो गुजरात वाले जीत सकते हैं। वरना मुकाबले में बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ गया है। अब होगा मुकाबला सफ़र है, मगर अकेले अपनी कुर्सियों को पीछे करेंगे और आप खड़े हो जाएंगे। हुजूर आप मेरा ख्याल है उधर चले जाएँ, क्योंकि यहाँ आना आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। बेटा आप उधर आ जाएँ, एक स्लैम में इधर आ जाएंगे और आप उस सीट पर चले जाएँ। ठीक है, सीट पीछे कर आप इधर आ जाएँ, इनके बीच में आ जाएंगे। दोनों टीमों के दरमियान एक एक इस्लामी भाई हम लेते हैं ताकि बीच में फासला हो जाए। सेगमेंट का नाम है सफर है मगर अकेले। जी सफर है मगर अकेले में दोनों टीम से हर इस्लामी भाई से दो दो सवाल होंगे, लेकिन किसी से मशवरा करने की इजाजत नहीं है। जो जवाब देना है आपने देना है और नंबर भी आपने चूज करना है। स्क्रीन पर 15 बॉक्सेस नजर आएंगे, आपकी मर्जी है, आप किसी एक नंबर को पसंद कर सकते हैं। अगर आप खड़े होने में तकलीफ हो तो बैठ भी सकते। ओके ठीक है, शुरू करते हैं गुजरात के इन इस्लामी भाई से। स्क्रीन पर नंबर दिखाए जाए। ये 15 नंबर्स आपको स्क्रीन पर नजर आएंगे, आप उनमें से कोई भी एक नंबर पसंद करेंगे। 5 नंबर के पीछे बताइए क्या सवाल है। इस्लामी माह के हिसाब से रमजानुल मुबारक कौन सा महीना है? 9 नवा महीना है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। चले जनाब, बारी है हमारे बाबुल मदीना वालों की, नंबर बताएंगे आप? 4 4 नंबर के पीछे सवाल बताया जाए। इमाम आजम की कुन्नियत क्या है? अबू हनीफा। अबू हनीफा, जवाब दुरुस्त दे दिया है। बारी है हमारे गुजरात वालों की, नंबर बताइए। 11 11 ग्यारहवीं शरीफ की लगता है निस्बत हासिल करने की कोशिश की है पंजाब वाले। अच्छा जनाब, 11 नंबर सवाल, तवाफ में कितने इस्तलाम और कितने फेरे होते हैं? 7 फेरे। और इस्तलाम, इस्तलाम आपका इशारा भी था। इस्तलाम कहते हैं हजरे अस्वद को जो बोसा दिया जाता है या इशारा करके चूमा जाता है। ये कितनी बार किया जाता है? एक मर्तबा किया जाता है। जल्दी जल्दी तवाफ कर लो यार, दुआ करते हैं अल्लाह आपको तवाफ की सआदत नसीब करे। कौन बताएगा यहां पर, सब मिलके बता दो जी। 7 चक्कर तवाफ के और 8 बार इस्तलाम होता है। गलती हो गई है। बारी है हमारे बाबुल मदीना वालों की, नंबर बताएं। नंबर आठ बताइए, 8 के पीछे क्या सवाल है? नमाज का वाजिब अगर बिला उजरे शरई जानबूझकर छोड़ा तो क्या हुक्म है? नमाज फासिद हो जाएगी।
नमाज वाजिब अगर बिला उज्र शरई जानबूझकर छोड़ा तो क्या हुक्म है? बिला उज्र जानबूझकर छोड़ा तो नमाज फासिद हो जाएगी। बिला उज्र जानबूझकर छोड़ा तो गुनाह और तौबा करना है और नमाज का फिर से पढ़ना वाजिब है। जवाब गलत है, आपका आपको नंबर नहीं दिए जाएंगे। जी अब बारी है हमारे गुजरात के इस्लाम भाई की। जी आप नंबर बताएंगे। सात नंबर के पीछे बताइए क्या सवाल है। हज के दो रुकन कौन से हैं? हज के दो वही फर्ज भी हैं, वही रुकन भी कहलाते हैं। जी तवाफुज ज़ियारा है, वैसे वो तवाफ जो है वो तवाफुज ज़ियारा जो फर्ज तवाफ है, तवाफुज ज़ियारा और वकूफ़ अरफा। जवाब इनका दुरुस्त है। जी बाबुल मदीना वालों की बारी है। नंबर एक, नंबर एक बताइए औकाते मकरूहा बयान करें। औकाते मकरूहा तीन है। अच्छा कौन कौन से हैं? सूरज तुलू होने के बाद से लेकर 20 मिनट तक। ठीक है। नमाज मगरिब का वक्त शुरू होने से 20 मिनट पहले तक। ठीक है। और निसफुन नहार। सुभान अल्लाह, तुलू आफ्ताब से लेकर 20 मिनट बाद तक, गुरूब आफ्ताब से 20 मिनट पहले, निसफुन नहार यानी जहवा कुबरा से लेकर जवाले आफ्ताब तक। जवाब इनका हम दुरुस्त मान रहे हैं। जी अब बारी दोबारा से शुरू होगी, सबका एक एक सवाल हो गया है। आपकी बारी है, नंबर पसंद करेंगे। तीन नंबर। तीन, बहुत आसान सवाल आ गया है। मदनी मदीने वाले ये किसका कलाम है? शेख तरीकत अमीर अहले सुन्नत। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। नंबर बताएंगे। जी दस नंबर बताइए, दस नंबर के पीछे क्या है? जी प्यारे आका अली सलाम पर पहली वही कहां नाजिल हुई? गारे हिरा में। आपने कहा गारे हिरा, जवाब आपका बिल्कुल दुरुस्त है। जनाब गुजरात वाले इस्लामी भाई की बारी है, नंबर पसंद करें। छे नंबर। जी ये तो मदरसतुल मदीना का सवाल आ गया। हुरूफ़े मुस्तालिया कितने और कौन से हैं? हुरूफ़े मुस्तालिया सात हैं। जी खा सा दा ता ज़ा ग़ीन काफ सात हरूफ मुस्तालिया पुर पड़े जाते हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। बाबुल मदीना वालों की बारी है। नंबर पंद्रह। नंबर पंद्रह बड़ा आसान सवाल है। अमीर अहले सुन्नत के मिसवाक से मुतालिक रिसाले का क्या नाम है? सारे खामोश रहेंगे। मिसवाक के फजाइल। मिसवाक शरीफ के फजाइल, जवाब दुरुस्त दे दिया है। गुजरात वालों की बारी है। जी चौदह नंबर के पीछे क्या है? दूध पीने की दुआ सुनाए। जी माइक के अंदर। जी आपने दुआ सुनाई, अल्लाहुम्मा बारिक लना फीही वज़िदना मिन। जवाब दुरुस्त दे दिया है। आखिरी सवाल है बाबुल मदीना के इस्लामी भाई से, नंबर पसंद कीजिए। नंबर बारह। नंबर बारह, बारह की बारी सबसे आखिर में आई है। चले जनाब हमेशा अब तेरी बारी है बारहवीं तारी। प्यारे आका अलैहिस्सलाम की विलादत के वक्त अबू लहब ने किसको आजाद किया था? अबू लहब ने अपनी लोंडी सुवैबा को आजाद किया। सुवैबा को आजाद किया, जवाब दुरुस्त दे दिया है। दोनों टीमें करीब आएंगी आगे। यहाँ पर ये शेर कौन सुनाएगा जिसमें अबू लहब ने सुवैबा लोंडी को आजाद किया था? मुफ्ती अहमद यार खान नईमी का शेर है, बहुत खूबसूरत शेर। नहीं पढ़ देता हूँ यार, मेरे मुझे भी कुछ पढ़ना चाहिए ना। शबे विलादत में सब मुसलमान ना क्यों करे जानो जान कुर्बान। शबे विलादत में सब मुसलमान ना क्यों करे जानो जान कुर्बान। अबू लहब जैसे सख्त काफे खुशी में जब फैज पार गए सरकार की आमद,
काका की आमा मंठार की आमा। मेरे इस्लामी भाइयों, आज का सिलसिला हमारा खत्म पजीर हुआ। स्कोर बोर्ड फाइनली देखेंगे। बाबुल मदीना कराची के इस्लामी भाई अगले राउंड की तरफ पहुंच गए हैं, मगर याद रहे गुजरात वालों को अभी एक मौका और मिलेगा। गुजरात जाना है या आगे जाना है इस फैसले से पहले, आइए स्कोर बोर्ड देखते हैं। और अभी तो आपको आपके जो नाजरीन से सवाल किया था उसके सही जवाब और आज इनाम किसको मिलना है ये भी बताना है। नाम दे दीजिए जनाब और स्कोर बोर्ड दिखाइए। अच्छा, जी 57 नंबर हैं बाबुल मदीना कराची के और 46 नंबर हैं गुजरात के। और अब बारी है ये देखते हैं कि बाबुल मदीना मक्की के इस्लाम में तो आगे बढ़ गए, मगर हमारे मदनी चैनल के नाज़रीन, सोशल मीडिया के नाज़रीन की राय क्या थी। रिजल्ट से पहले हमने कुछ पोलिंग करवाई थी, राय ली थी, वो देखते हैं, वो भी दिखाइए जनाब। 60% गुजरात के लिए वोट थे। अल्लाह, गुजरात के लिए 60% राय थी लोगों की कि गुजरात आगे बढ़ जाएगा, लेकिन गुजरात वाले आज पीछे रह गए हैं। तो अब आगे बढ़ना आपके लिए ज़रूरी हो गया है। अच्छी तैयारी के साथ अगले मुकाबले में आइएगा। सवाल किया गया था नबी पाक जो प्यारे आका के एक सहाबी के बारे में कि वो कौन से सहाबी हैं जो इल्म दीन की नूरानी मजलिस सजाते हुए इल्म के तलबगारों को शरई मसाइल बताते और कुरान पाक सही तलफ़ुज़ और दुरुस्त मखारिज के साथ पढ़ना सिखाते थे। उसका सही जवाब है हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उम्मे हसन रज़ा बाबुल मदीना कराची, बिनते रहमत मरकज़ुल औलिया निज़ामुद्दीन जमजम नगर, बिनते अकबर पेशावर, हसन अली खानेवाल, हूद रज़ा दम्माम अरब शरीफ, बिनते इकबाल पाक पतन, बिनते यूसुफ़ सरदाराबाद फैसलाबाद, बिनते रफ़ी ओकाड़ा, उम्मे कासिम अत्तारिया गुजरात, मोहम्मद सलीम नक्शबंदी अत्तारी गुलजार तैबा सरगोधा, बिनते गुलाम अब्बास शकरगढ़, बिनते अब्दुल रशीद दुबई अरब इमारात, अबू मोहम्मद अफजल रज़ा अत्तारी हिफ्रुल बातिन अरब शरीफ, नूर हुसैन जंग, मोहम्मद जावेद अत्तारी मदीनतुल औलिया मुल्तान, अरशद हुसैन अत्तारी नूरपुर थल खुशाब, मोहम्मद अब्दुल्ला अत्तारी मियाँ वाली, आसिफ अत्तारी मेलसी, बिनते अब्दुल हमीद रहीम यार खान, गुलाम नबी अत्तारी लाला मूसा, बाबर शहजाद अत्तारी ज़ियाकोट सियालकोट, वक्कास अहमद टैक्सला कैंट, उस्मान अत्तारी जनावाला, मज़र सादिक अत्तारी गुजरावाला, काशिफ अत्तारी वाकेंट। बहुत सारे सवाल के सही जवाब आए होंगे, सिर्फ हमने पहले आने वाले सेलेक्टेड 26 नामों को ऐलान किया। अब इन 26 में से, अच्छा इसमें सेलेक्टेड 26 नाम हमने लिए और अब इसमें देखते हैं कि किसको आज ये तबरुकात। सुभान अल्लाह, क्या दे रहे हैं बापू इतनी खूबसूरत डब्बी में, सुभान अल्लाह। इसको खोलते हैं भैया, हम भेजेंगे जी। गिलाफ़े काबा शरीफ के मुबारक धागे जा रहे हैं इस खूबसूरत डब्बी के अंदर। किन के पास जा रहे हैं? जा रहे हैं खानेवाल और नाम है हसन अली। सुभान अल्लाह, दोबारा रब्ता करें, अपना एड्रेस हमें भेजें तो ये मुबारक तोहफा जो है ये आप तक पहुँचेगा इंशाअल्लाह। अब बारी है ज़ैनी आजमाइश के, पहले फैज़ान अबू हुरैरा इनाम देने की। ये लीजिएगा, ये मुझे दीजिए, चले जरा माइक मुझे दीजिएगा। क्यों ना यहाँ ही, यहाँ वोटिंग कर ली जाए, हैं किसको देना चाहिए? एक इस्लामी भाई हमने तो सेलेक्ट कर लिया है, ठीक है। अपना अपना नाम बताएं, आप नाम बताएं। मोहम्मद अहसन शहजाद अत्तारी। मोहम्मद अहसन शहजाद जी। मोहम्मद इलियास अत्तारी। मोहम्मद इलियास अत्तारी और गुलाम कादिर बिन मोहम्मद अकरम। गुलाम कादिर जी, कौन कहता है गुलाम कादिर भाई को देना चाहिए? जी हमारी मजलिस का भी यही फैसला है, यहाँ मौजूद हाजरीन का भी फैसला है। गुलाम कादिर भाई बहुत मुबारक हो आपको, माशाल्लाह आपने बहुत खूबसूरत आज जवाब दिए, अल्लाह आपको बरकत अता फरमाए। पहला फैज़ान अबू हुरैरा हमारे गुलाम कादिर भाई ने हासिल किया। अब देखिए कितने हासिल करते हैं और क्या फैज़ान मुस्तफ़ा इनाम मदीने की हाजिरी का शरफ भी हासिल करते हैं कि नहीं। अल्लाह इनको बरकत अता कराए फरमाए। हमारे गुलाम कादिर भाई कुछ जाते जाते नीयत करना चाह रहे हैं, देखें वो क्या नीयत कर रहे हैं। जी कुछ फरमाएंगे इंशाल्लाह, कुछ फरमाएंगे हुजूर माइक पर, आने वाले सिलसिले में बताएंगे। अच्छा, आने से पहले, सिलसिले में आने से पहले कोई नियत की हुई है? चलें जनाब, क्या नियत की है जरा माइक पे बताएं ना। हाजरी मदीना की नियत है, सुभान अल्लाह। और सुना यह है कि इंशाल्लाह सर पर अमामा सजाने की भी नियत कर रहे हैं इंशाल्लाह, हैं आका की सुन्नत भी इंशाल्लाह कोशिश करेंगे, इंशाल्लाह सजाएंगे। अल्लाह इन्हें और बरकतें अता फरमाए और जल्दी जल्दी मदीने की हाजिरी भी अता फरमाए। अल्लाह करीम हम सब के दिलों को इल्म दीन के नूर से मुनव्वर फरमाए। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चलो चलो समेट लो, बरस रहा है देख लो, ये नूर इल्म इश्क का, ना खाली हाथ तुम रहो।